شروع کرتے ہیں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نصلی علی سیرت ائمہ اربعہ کا یہ دوسرا سیشن ہے جو آج ہم اس پہ بات کریں گے انشاء اللہ تعالی. نقوش سیرت امام مالک رحمت اللہ علیہ. امام مالک رحمت اللہ علیہ کے سب سے پہلے ہم خاندانی پس منظر اور نصب وغیرہ پر ہم بات کرتے ہیں. لقب ان کا ہے امام دار الحجرہ, کنیت ہے ابو عبداللہ, اور نصب کے لحاظ سے یمن کا جو قبیلہ مشہور ہے حمیر, اس سے آپ کا تعلق ہے. آپ کا خاندان عالم فاضل خاندان تھا, اور آپ کے جو دادا تھے جنہیں ابو انس کنیت کے ساتھ ان کو یاد کیا جاتا ہے, ابو انس مالک, یعنی امام مالک کا نصب یہ ہو گیا کہ مالک بن انس بن مالک, یعنی آپ کے دادا کا نام بھی مالک تھا اور آپ کے والد کا نام انس تھا, تو اس لیے آپ کے دادا کنیت کے لحاظ سے ابو انس کہلاتے تھے. تو یہ مدینہ کے بڑے تابعین میں سے تھے, اور حضرت عمر اور حضرت ابو ہریرہ, سیدہ عائشہ صدیقہ, حضرت حسان بن ثابت وغیرہ کئی صحابہ سے انہوں نے حدیث لی ہے, اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا شامل چچا ملک سہیل تھے, یہ بھی امام مالک کے جو اپنے والد تھے, یعنی مالک یا انس جو تھے, وہ بھی حدیث روایت کرتے تھے, لیکن وہ زیادہ کوئی مشہور محدثین میں سے نہیں تھے, اور زیادہ ثقات جو مشہور محدث ہوتا ہے جس کی حلقہ درس ہوتا ہے, ایسا نہیں. تو امام مالک دادا سے تو انہوں نے روایت دی ہے, ٹھیک ہے, لیکن اب اسی طرح جو یہ ان کے چچا تھے ابو سہیل نافع, جو ثقات تابعین میں سے, ان سے بھی انہوں نے روایت لی, مگر اپنے والد انس سے بھی روایت نہیں لی. اور ان کے ایک چچا تھے, وہ بھی ان کے والد کے ربی نام تھا, یہ حدیث بیان کرتے تھے, لیکن چونکہ والد اور یہ چچا, یہ آپ یوں سمجھیں کہ ثقات محدثین کہہ لیں یا بلند پایا محدثین میں سے نہیں, اس لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے والد سے بھی روایت نقل نہیں کی ہے, اور نہ ہی اپنے ان چچا سے روایت نقل کی. آپ کا سن وفات جو ہے اس میں جو راز قول ہے, اور خود یہ امام مالک سے ان کا اپنا قول بھی منقول ہے کہ میں سن 93 میں میری ولادت ہوئی. تو شروع میں جو آپ کا جو قیام تھا, آپ کا خاندان یعنی آپ کے والد اور دادا کا جو قیام تھا, مدینہ سے ذرا دور ایک دیہات میں, وہیں سے مسجد نبوی میں آیا کرتے تھے. یہ جو دیہات ہے اس کو وادی عقیق کہا جاتا ہے, ابھی مدینہ میں ایک وادی ہے, اور اس وادی میں پانی کے چشمے ہیں, بہت سرسبز وادی ہے, اور چشموں کے کناروں پر چھوٹے چھوٹے پتھر جو ہوتے ہیں, میں عقیق نام یہ بڑا قیمتی پتھر ہے وہ ملتا ہے, تو اس لیے اس کو وادی عقیق. پھر بعد میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مدینہ منتقل ہو گئے تھے, اور مسجد نبوی کے قریب انہوں نے گھر لے لیا تھا. اس خاندان جو پیشہ تھا وہ تھا, جو والد صاحب تھے وہ تیر بناتے تھے. تیر بنانا ایک اس زمانے کا ایک پیشہ ہوتا تھا, اور اس میں کوئی خاص آمدن نہیں ہوتی تھی. اسی قسم کا ایک پھلکا جیسا موچی ہے یا جناب ترخوان ہے, اسی قسم کا یہ کام ہوتا تھا, اور سوائے یہ کہ جنگوں میں ضرورت پڑے تیروں کی, تو ایسا نہیں کہ ہر وقت ان کی وہاں ہوتی تھی, موقع موقع کبھی کبھی ضرورت پڑتی تھی. اور دوسرا ان کا جو پیشہ تھا خاندان میں, وہ تھا کپڑے بیچنا. تو امام مالک کے ایک بھائی تھے,
जिनका नाम था नजर, वो कपड़ा बेचा करते थे और मालिक रहमतुल्लाह वो भी उस्मान के साथ ना शरीक थे तिजारत में। लेकिन ये कोई ऐसा आवाज आ रही है जी? सलाम अलैकुम, आवाज आ रही है? उन्होंने आवाज आ रही है नहीं, मुझे जरा इशारा दे दें भाई। अच्छा, तो ये तिजारत किया करते थे लेकिन उस तिजारत में कोई खास पैसा उसमें नहीं था। खलीफा मंसूर जो बाद में अब्बासी दौर में जो खलीफा हुआ है ना, वो भी इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का मुआसिर भी था, और जिस जमाने में इमाम मालिक इल्म हासिल करते थे वो भी तालिबे इल्म था, यानी हदीस हासिल करने में दोनों शरीक रहे हैं। वो भी मदीना में, उनका खानदानी मदीना में था, ये भी मदीना में थे। तो मंसूर ने एक बार इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि मुझे वो ज़माना याद है कि जब आपके घर में खाने के लिए आटा नहीं होता था और आप लोग बच्चों को बहलाने के लिए खाली चक्की चलाते रहते थे, चक्की की आवाज़ से बच्चे बहल के सो जाएं कि जी वो आटा पीसा जा रहा है तो रोटी मिलेगी। इमाम मालिक ने फरमाया बिल्कुल, आपको हमारे घर के बारे में पूरी मालूम आते हैं, आपको सही मालूम आते हैं, आपकी वाकई ऐसी गुर्बत थी हमारी। लेकिन ये गुर्बत की वजह क्या थी? आप सोचते हो कि कपड़े के काम में तो नफा होता है, इतना भी नहीं कि इंसान भूखा मर जाए। तो असल वजह यह थी कि इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह जो थे, उन्होंने इल्म के अंदर अपने आप को इतना खपाया था कि वो कारोबार पे या इस चीज़ पे कोई खास तवज्जो नहीं देते, टाइम उसके लिए खास नहीं निकाल सकते थे। तो अगर आप दुकान के लिए टाइम निकालेंगे तो दुकान चलेगी, उसमें आप सोच विचार करेंगे, आइंदा की मनसूबाबंदी इंसान करता है, थोड़ा उसमें तकलीफ उठाता है, कभी कुछ कर्ज भी लेता है, फिर कर्ज थोड़ा थोड़ा अदा भी करता है, बचत रखता है, 100 काम होते हैं, बखेड़े होते हैं, तब जाके आपकी दुकान अच्छी चलती है। तो इमाम साहब ने तो अपने आप को इल्मी मसरूफियात में ऐसा लगाया हुआ था कि वो तिजारत बस एक बराए नाम सी नहीं तिजारत थी। तो इसलिए यहाँ तक नौबत आई इमाम साहब के हाँ गुर्बत की वजह से, बाज़ोकात अपने घर की लकड़ी, यानी जिसके ऊपर छत खड़ी हुई है ना, वो लकड़ी उतार के इमाम साहब ने बेच दी कि उसके जरिए अपने घर का कोई राशन वगैरह ले लें। एक जमाना ऐसे गुर्बत का गुजरा। बाद में तो खैर अल्लाह ने बहुत नवाजा, इतना नवाजा के देखने में ऐसा मालूम हो कोई शाहाना जिंदगी है, कोई नवाब है, इतना बाद में नवाजा है। खैर, इमाम साहब ने ज्यादातर जो इल्म हासिल किया है ना, वो मदीना मुनव्वरा जो उलमा थे और मुहद्दिसीन थे उनसे इमाम साहब ने इल्म हासिल किया। इनमें चंद हजरात जिनके, एक थे हजरत रबीयतुर राय, रबीयतुर राय जो 136 हिजरी में वफात है, कल भी मैंने इनका जिक्र किया था, और मस्जिद नबवी में बहुत बड़ा हलका इनका लगा करता था। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो है ये इनके हलके में जाया करते थे। तो सबसे पहले जिस हलके में गए ना, वो इमाम रबीयतुर राय का हलका है। तो इसके बारे में लिखा है कि जब इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने कुरान पाक हिफ्ज कर लिया तो फिर उनको शौक हो कि मैं अहादीस सीखूं और अहादीस याद करूं। तो अपने वालिद से इन्होंने जिक्र किया। तो जैसे मैंने बताया कि वालिद साहब, उनको भी हदीस का शौक था और हदीस रवायत भी करते, तो वालिद साहब बहुत खुश हुए और अम्मी से भी बहुत खुश हुई। तो अम्मी ने फिर अहतमाम पे इमामा बांधा और कहा कि अब आप जाओ और हदीसें याद करो, हदीसें लिखो भी, याद भी करो। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फिर वहाँ गए और उन्होंने पढ़ना शुरू किया। फिर उसके बाद जो दूसरे बड़े इनके उस्ताद थे वो थे नाफे मौला उमर, जो हजरत मौला इबन उमर, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर के आज़ाद करदो गुलाम, जिनसे अब्दुल्ला बिन उमर की रवायत सबसे ज्यादा मनकूल, उससे उनसे इन्होंने बहुत ज्यादा इल्म हासिल किया। और इस वक्त भी इमाम मालिक की कोई ज्यादा उम्र नहीं थी, लड़कपन था, तो इसलिए इमाम रहमतुल्लाह जाते थे ना तो अपने, उनका एक घरेलू मुलाजिम भी था, कोई मुलाजिम होगा या गुलाम होगा कोई, तो उसके साथ जाया करते थे और कहते थे कि भाई मैं जब जाता था तो
उनके घर जाया करता था, तो मुलाजिम पहले जाता था और जाके बताता था कि जी बच्चा आया हदीस सुनना चाहता है, तो फिर वो तशरीफ लाते हदीस वगैरह सुना देते थे। तो इमाम मालिक ने एक बार फरमाया कि मैं जब इनके पास जाता था तो जो टाइम देते थे हदीस सुनाने का, दोपहर का टाइम होता था, तो उस टाइम रास्ते में सख्त गर्मी होती थी, तो मैं सख्त गर्मी की हालत में वहाँ पहुँचता और फिर उनके बाहर आने का इंतज़ार करता। तो फिर वो आते, सलाम करता और फिर मैं उनसे पूछता था कि जी अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह की कोई रवायत मुझे सुनाए। और कभी ऐसा होता कि पहले से मेरे जहन में होता था कि फ़लाँ मसले में अब्दुल्ला बिन उमर क्या फरमाया, मैं पूछता था कि फ़लाँ मसले में बताएं, मसलन तहारत की के बारे में क्या फरमाया और अजान के बारे में क्या फरमाया और इस तरीके से ये खाने पीने के बारे में क्या फरमाया, नबी वसल्लम की फ़लाँ सुन्नत के बारे में क्या फरमाया, तो फिर वो बयान कर देते थे। तो इससे यानी ये समझ में आता है कि बड़ी कम उम्री में उनको हदीस से बहुत गैर मामूली शौक उनको था। इसी तरीके से उनके असातिज़ा में अब्दुर्रहमान इब्न हुरमुज भी एक बड़े बुजुर्ग थे और उसकी उनके पास आना जाने कैसे हुआ, तो उसका वाकया इमाम मालिक बयान करते हैं कि एक दिन मेरे वालिद साहब ने हमसे एक मसला पूछा। वो मसला उनको पता था लेकिन उन्होंने पूछा, ये नहीं कि दूसरे भाई भी थे भाइयों से, यानी जो भी बेटे थे उनके सबसे कहा ये मसला मुझे बताओ इसका क्या जवाब है। तो इमाम मालिक कहते हैं कि जी मैंने गलत जवाब दिया और मेरे भाई ने सही जवाब दिया। अब वालिद साहब जरा नाराज हुए और उन्होंने कहा भाई तुम्हें खेल कूद ने तुमको गाफिल कर दिया। तो हालांकि पढ़ने वाले बच्चे थे, खेलने कूदने वाले नहीं है, लेकिन वालिद ने गुस्से में कह दिया भाई तुम्हें खेल कूद ने गाफिल कर दिया। तो इस बात से ना मुझ पर इतना ज्यादा असर हुआ कि मैंने देखा कि मसाइल बताने वाले आलिम कौन है, फिकी मसाइल बताने वाले बड़े आलिम कौन है। तो मालूम हुआ कि अब्दुर्रहमान इब्ने हुरमुज उनका मुझे पता चला, तो फिर मैं उनके यहाँ जाने लगा। तो इमाम मालिक कहते हैं कि मैं 7 साल तक उनके हलके में जाता रहा और उनसे मैं सीखता रहा। इसी तरीके उनके असातिज़ा में एक हज़रत सफ़वान इब्ने सुलेम रहमतुल्लाह अलैह हैं, उनसे भी आपने इल्म हासिल किया, वो भी बड़े मुहद्दिसीन में से थे। और वो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह उस वक्त बड़े हो चुके थे, यानी एक अंदाज़ा मैं बता रहा हूँ कि जैसे लड़कपन की हदूद से थोड़ा ऊपर कहते हैं 14-15 साल के, तो उस उम्र में इमाम साहब का बहुत ऊपर चल गया था। तो खुद उस्तादों को भी अंदाजा था कि ये लड़का बहुत काबिल है, तो बाद उस्ताद उनसे भी पूछा करते थे भाई इस मसले में तुम्हारी राय क्या है। तो एक दिन कहते हैं कि जो सफ़वान इब्ने सुलैम थे ना, तो उन्होंने एक ख्वाब देखा और वो ख्वाब उन्होंने मुझसे कहा कि बेटा तुम इसकी ताबीर मुझे बताओ। तो इमाम मालिक ने ये नहीं कहा भाई मैं कहाँ और आप कहाँ और कहाँ मैं अभी बताऊँ, बस अल्लाह ने उनके जहन में फ़ौरन डाल दी उसकी ताबीर, तो वो फ़ौरन ताबीर बता दी थी। वो ख्वाब ये था कि उन्होंने देखा कि जी मैं जो ना आईना देख रहा हूँ, बस ये ख्वाब देखा आईना देख रहा हूँ। इमाम मालिक ने कहा हज़रत इसकी ताबीर ये है कि आप अपनी आखरत संवार रहे हैं। तो वो बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा कि भाई अंदल मोबाइल कुल, तुम अभी मोबाइलिक हो, मोबाइलिक यानी तस्वीर हो गई मालिक की ना, लेकिन आगे फरमाया कि बोला इन बकीता तकूनन्ना मालिकन, तुम अगर जिंदा रहे लंबी उम्र पाई तो तुम फिर मालिक बन जाओगे, वाकई तुम एक बड़े सरदार आख बन जाओगे। तो फरमाते थे कि तुमने मुझे मोबाइलिक कहा ना, तो वो लफ्ज़ मशहूर हो गया और मदीना में जो अपने मेरे दोस्त वगैरह थे मुझे, वो प्यार से मुझे मोबाइलिक कहते थे, बड़े भी मुझे मोबाइलिक कहते थे। तो ये मेरा एक किस्म का उर्फ मेरा बन गया था। इसी तरह उनके असातिज़ा में इब्ने शिहाब ज़ुहरी भी हैं, उनका मैंने कल भी जिक्र किया, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की असातिज़ा में से हैं और बहुत ज्यादा उनसे अहादीस मनकूल हैं। तो असातिज़ा का बहुत बड़ा एक यूँ समझेंगे कतार है इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की। तो ये मैंने सिर्फ आपको मुख्तसर में आपको बताया। अच्छा, इसमें एक उसूल बता दूं कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जैसे जैसे इल्म हासिल करते थे उनको रिजाल की समझ भी उनको बड़ी तेजी से उनको आती जाती थी, और फिर वो जैसे जैसे उनके इल्म में तरक्की होती थी उसके लिहाज से बहुत देखभाल के उस्तादों को मुंतखब करते थे। शुरू में जो असातिज़ा उन्होंने देख लिए थे, फिर वो उन्हीं हमपल्ला लोगों से रवायत लेना चाहते थे, कमजोर लोगों से नहीं।
तो इसलिए मैंने बताया अपने वालिद साहब से भी उन्होंने रवायत नहीं ली, सुनी है, सुनना और चीज़ है, उस रवायत को आगे नकल करना ये और चीज़ है। तो फिर इमाम साहब ने ये जो उसूल बनाया यानी सिर्फ सिकात से रवायत लेने का, ये एक समझे बहुत आला चीज़ थी, और उसी चीज़ ने कहते हैं इमाम मालिक को इमाम मालिक बनाया। भाई एक चीज़ इमाम मालिक रवायत कर रहे हैं तो बस फिर आपको देखने की ज़रूरत नहीं है कि उसमें सनद क्या होगी, इमाम मालिक ने नकल किया तो वो सनद पक्की ठक्की सनद होगी। तो इमाम साहब अपने शागिर्दों से कहा करते थे इन हाज़र इल्म दीन फंसूरु अम्मन तअखुज़ून दीनकुम, ये जो इल्म है, ये हदीस, ये दीन है, यानी दीन की बुनियाद है, दीन का माखज़ है, तो आप गौर फिक्र किया करो, जांच पड़ताल किया करो कि ये हदीस आप किससे ले रहे हो, क्योंकि इस पे दीन का दारोमदार है। तो अच्छा, इसमें आप देखें इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मदीना में बड़े बड़े हदीस बयान करने वाले बुजुर्ग अपना उबादुल ज़ुहाद तो बहुत ज्यादा थे, दुनिया भर से आ जाते थे मस्जिद नबवी के बरकात की वजह, रोज़ा अतहर की ज़ियारत के लिए उम्र भर के लिए वहीं पड़ जाते थे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि भाई मैंने मदीना में 70 अफराद ऐसे देखे, मैंने 70 अफराद ऐसे देखे कि अगर उनके वसीले से आप बारिश की दुआ करें तो बारिश हो जाए, यानी ऐसे मुकर्रब इल्लाह लोग थे, ऐसे आबिद ज़ाहिद लोग थे, मगर उसके बावजूद मैंने उनसे हदीस नकल नहीं की, क्योंकि ये लोग थे अल्लाह वाले, जिक्र फिक्र करने वाले, ठीक है, अहादीस भी उनको याद थी, वो अहादीस बयान भी करते थे, मगर मैं उनसे रवायत नहीं लेता था, क्योंकि मुझे मैं उनको हदीस से मुत्तहम नहीं कहता, यानी कि उन पर इल्ज़ाम लगाऊं कि वो कोई हदीस घड़ के बयान कर रहे थे, मगर वो हामिली ने हदीस नहीं थे, जैसे मुतनफिल हदीस कहते हैं, जैसे मुहद्दिस कहते हैं, जांच पड़ताल करके हदीस लेने वाले वाला कहता है, वो ऐसे नहीं थे। इसमें एक छोटी सी बात अलग से मैं बताऊँ, हमारे उस्तादा जिनसे हमने हदीस पढ़ी है, अल्लाह ने तौफीक दी, तो उन्हीं के में से बाज़ का मैं कौल नकल कर रहा हूँ। वो ये कहते थे कि सूफियाए किराम जो हदीस बयान करते हैं ना, तो मुहद्दिसीन हमेशा उसमें एहतियात करते हैं, सूफियाए किराम हदीस बयान बहुत करते हैं, बकसरत बयान करते हैं, और मुहद्दिसीन का सूफिया का हमेशा टकराव रहा है, सूफिया के वसत ही वसत है, जो भी किसी से आप सुनो आप उसको बयान करो, कोई अच्छी चीज़ है उससे खौफ खुदा पैदा होता है, रिक़त क़ल्बी पैदा होती है, हमने सुना तो हमारे अंदर रिक़त और खुशबू पैदा हुआ, हम उसको आगे सुनाएंगे। यहाँ पर मुहद्दिसीन बिल्कुल उलट हैं, वो खूब यानी नकदो नजर करके उस चीज़ को लेते हैं, वो ये नहीं देखते कि वो चीज़ जनाब वो कितनी अच्छी है, वो अच्छी लाख अच्छी हो, अगर सब पीछे देखना ज़रूरी है वो कही किसने है, अगर एक चीज़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान नहीं की, वो उस तरीके से सनदन वो चीज़ साबित नहीं होती है, तो हम सिर्फ इस बिना पे उसे हदीस कह दें कि इसकी बात बहुत अच्छी है, तो ये दोनों का ज़ौक अलग अलग है। तो इसलिए ये बात अब इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के दौर से, जो कि तदवीन हदीस का इब्तदाई दौर था, वहीं ये बात जो है ना समझ आती है। फिर इमाम साहब का मजीद आप देखें, उनकी एहतियात देखें, कि बाज़ उलमा बड़े मुहद्दिसीन होते थे, यानी जैसे अमर बिन दीनार जो इमाम अबू हनीफा के भी उस्ताद हैं, कल मैंने जिक्र किया कि इमाम साहब ने उनसे हदीस ली थी, इमाम मालिक ने अमर बिन दीनार से हदीस लेने का मौका पाया फिर भी उनसे हदीस नहीं, और वजह यह थी इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ना वो इल्म हदीस को या हदीस बयान करने को, एक बंदा इबादत कर रहा होता है ना तो इबादत के लिए एहतमाम करता है, वो इल्म हदीस को लेने में या उसको बयान करने में वैसी यकसूई और वैसा एहतमाम लाजिम समझते थे, इंसान जना बावजू हो और बिल्कुल उस काम के लिए तैयार हो, और सुनने वाले भी तैयार हों, तो पूरी यकसूई से और एहतमाम के साथ हदीस बयान करे और अगला पूरे अदब और आदाब के साथ इसको नकल करे, इमाम मालिक का ही चीज़ लाजिम थी। तो अगर ये किसी मुहद्दिस को देखते कि वो बड़ा मुहद्दिस है लेकिन वो हदीस बयान करने में वो अदब आदाब वहाँ मौजूद नहीं है, तो ये नहीं कहते थे कि वो सिका नहीं, वो सिका है, ये कहते मैं उससे नहीं लेता हूँ हदीस। चुनाचे अमर बिन दीनार का उन्होंने जब उनसे पूछा गया दफ़ा कि आपने जी अमर बिन दीनार से आपने हदीस ली है, तो उन्होंने कहा कि मुझे मौका तो मिला था उनसे हदीस लेने का, लेकिन मैंने देखा कि वो रास्ते में खड़े खड़े हदीस बयान कर रहे हैं, किसी कोई हदीस पूछी होगी तो उन्होंने वो बयान करना शुरू कर दी, और आसपास जो कुछ तलबा हैं वो खड़े खड़े वो हदीस को लिख रहे हैं। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मुझे ये पसंद ना, मुझे ये अच्छा नहीं लगा
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو میں کھڑے کھڑے نقل کر لوں. تو وہ دوسرے نقل کر رہے تھے, میں بھی نقل کر سکتا تھا, اس کو لے سکتا تھا, لیکن سن لیے میں نے وہ حدیث, اور ظاہر امام صاحب کو یاد بھی ہوگی, لیکن آپ نے اس کو آگے روایت کرنا پسند نہیں کیا. اسی طریقے سے ابو الزناد ایک بڑے مشہور محدث گزرے ہیں, ان کا بھی مسئلہ یہی تھا کہ بلکہ وہ تو ایسا ہوا کہ وہ کہیں پہ حدیث کھڑے ہوئے بیان کر رہے تھے اور آس پاس کے لوگ جمع ہو گئے تھے, ان سے حدیث سن رہے تھے, تو امام مالک وہاں سے قریب سے گزر گئے اور رکے نہیں وہ حدیث سننے کے. تو بعد میں امام ابو الزناد نے پوچھا امام مالک سے کہ بھی آپ پاس گزر گئے, میں حدیث سنا رہا تھا, آپ بھی سن لیتے. تو نہیں, یہ مسئلہ تھوڑا سا الگ ہے. اس میں یہ تھا کہ یہاں پر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وہ جو ابو الزناد تھے حدیث بیان کر رہے تھے, دوسرے لوگ جو سن رہے تھے وہ بیٹھ کر ہی سن رہے تھے, یہ بھی بیٹھ ہی سنا رہے تھے, لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو بیٹھنے کی جگہ نہیں ملی. یعنی خود اگر وہ حدیث کو نقل کرتے یا سنتے تو کھڑے ہو کے سنتے, یا کھڑے ہو کے پھر وہ ان کو یہ خلاف ادب لگا کہ میں کھڑے ہو کے حدیث سنوں, اس لیے جب جگہ نہیں ملی تو وہاں سے چلے گئے. بعد میں انہوں نے پوچھا کہ جی آپ تو حلقہ حدیث کے پاس آپ آئے تھے اور پھر آپ بیٹھے نہیں اور چلے گئے. تو امام صاحب نے یہی کہا کہ جی بیٹھنے کی جگہ نہیں تھی, تو مجھے یہ خلاف ادب لگا کہ نبی علیہ السلام کی حدیث کو میں کھڑے ہو کر میں لوں. تو یہ انتہائی ادب جو نا آپ کو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں نا ایسے واقعات بہت آپ کو ملیں گے کہ انہوں نے حدیث کا ادب بہت زیادہ کیا. اور ادب بہت بڑی چیز ہے, اتنی بڑی چیز ہے کہ بعض اوقات ایک آدمی کم صلاحیت کا ہوتا ہے لیکن ادب کی وجہ سے وہ بہت کچھ حاصل کر لیتا ہے, اور اگر صلاحیت بھی ہو اور ادب بھی ہو پھر تو سونے پہ سہاگا ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے پاس صلاحیت تو بہت زیادہ ہوتی ہے لیکن ادب نہیں ہوتا, اس علم کا ادب نہیں ہوتا, علم والوں کا ادب نہیں ہوتا, تو وہ ساری ذہانت اور قابلیت اور وسعت مطالعہ کے باوجود اس کو مقبولیت نصیب نہیں ہوتی جو اہل اللہ کو نصیب ہوتی ہے. تھانی رحمۃ اللہ کا تو مشہور مقولہ ہے, آپ فرماتے تھے کہ بھئی میں نے مجاہدہ اور ریاضت میں نے نہیں کی, مجھے جو کچھ ملا ہے وہ ادب کی وجہ سے ملا. تو خیر یہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے میں نے کچھ آپ کو تعلیم کے حالات میں نام بتا دیے. اس کے بعد پھر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا درس کا زمانہ شروع ہوتا ہے, اور مسجد نبوی کی صورتحال تو یہ تھی کہ وہ شروع سے مسجد نبوی مدینہ منورہ کا سمجھے اس کی روح ہے, اس کی مسجد نبوی. تو مدینہ کی جو ایک علمی بہاریں تھیں ان کا مرکزی مسجد نبوی تھی. بڑے بڑے محدثین, اور پہلے ایک صحابہ کا دور تھا, پھر وہ تابعین کا دور آیا. تابعین کا دور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے پایا ہے, اور آپ یوں سمجھے جیسے میں نے کچھ پیچھے آپ کے سامنے علماء کا ذکر کیا, محدثین کا, کہ ان کے حلقے وہاں پر کس طریقے سے لگ رہے تھے اور کیسے کیسے لوگ وہ احادیث بیان کر رہے تھے. تو بہرحال جو میں ایک فہرست ہی آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں, یہ چند نام, حالات بیان کرنے کا ٹائم نہیں ہے. سعید بن مسیب, قاسم بن محمد, سالم بن عبداللہ یعنی حضرت عبداللہ بن عمر کے بیٹے, ربیعۃ الرائے جن کا ذکر ابھی کیا, نافع مولا عمر, سلمان بن یسار, اور امام محمد باقر, موسیٰ بن عقبہ, محمد بن عجلان رحم اللہ تعالی. یہ کچھ خاص خاص نام میں نے آپ کے سامنے بیان کی. اب جب نافع رحم اللہ کی وفات ہوئی نا, تو ان کا حلقہ درس جو ہے وہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو مل گیا. وہ مدینہ میں اپنے دور کے وہ سب سے عالی سند والے محدث تھے, یعنی نافع اور عبداللہ بن عمر, پھر صرف یہ دو واسطے ہو گئے, یعنی نافع اور نبی علیہ وسلم کے درمیان تو ایک ہی واسطہ ہے عبداللہ بن عمر, اور امام مالک جب آتے ہیں تو پھر بیچ میں بس یہ دو واسطے ہیں, دونوں انتہائی ثقہ ہیں. تو اس لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے بکثرت روایات اس طرح منقول ہیں, اور اس سند کو اس کو طلائی سلسلہ کہا جاتا ہے, سلسلہ تو ذہب اسے کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, یعنی بہت ہی عالی سند ہے. تو 17 سال کی عمر میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مسند حدیث پر بیٹھ گئے تھے, اور کہا جاتا ہے کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ خود فرماتے ہیں کہ 70 علماء نے اس بات کی شہادت دی کہ آپ جناب درس دے سکتے ہیں. تو اس کے بعد میں نے درس میں نے شروع کیا ہے. تو اس وقت امام صاحب کے اپنے کئی اساتذہ بھی حیات تھے, اور
استفادہ کرنے کے لیے لوگ جوق در جوق آنے لگے. پھر آپ نے جو حلقہ درس قائم کیا ہے نا, جیسے نافع جو تھے وہ زیادہ تر ان کا حلقہ درس ان کے گھر ہی پہ لگتا تھا, مسجد نبوی میں دیتے ہیں زیادہ تر لوگ ان کے گھر پہ آتے تھے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جو حلقہ درس قائم کیا ہے وہ بالعموم ان کے گھر پہ ہوتا تھا. مسجد نبوی کے اندر کبھی کسی وقت بھی کوئی خصوصی مجلس قائم ہو تو الگ بات ہے, ورنہ امام مالک کے اپنے گھر میں ہوتا تھا. اچھا, اب جو یہ زمانہ آ گیا تھا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے, ظاہر شروع میں میں نے بتایا کہ زمانہ تو خیر بڑی وسرت کا گزرا, پھر اللہ تعالیٰ نے رزق کے دروازے کھول دیے, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بہت خوشحال ہو گئے. تو آپ کے گھر میں خاص بڑا کمرہ وہ درس حدیث کے لیے ہوتا تھا, جیسے آپ ایک بیٹھک کہہ سکتے ہیں, بڑا ہال آپ کہہ سکتے ہیں, وہ درس حدیث کے لیے ہوتا تھا. تو یہ مسجد نبوی کے اندر امام مالک رحمۃ اللہ جب درس دیتے تھے نا, تو وہاں پر مختلف ستون ہیں, آج بھی اس طریقے سے ہے. لوگ بتاتے ہیں جی فلاں ستون پہ فلاں محدث بیٹھ کے دیتے ہیں, فلاں ستون کے فلاں محدث, وہ لگتا ہے ابھی بھی سلسلہ چلتا ہے. تو مسجد نبوی کے اندر جب آپ جایا کرتے تھے تو امام نافع رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ بھی مسجد نبوی میں جب درس دیتے تھے تو ایک خاص جگہ ہوتی تھی, گھر پہ الگ نشست ہوتی تھی, مسجد نبوی میں جاتے تھے وہاں پر ایک خاص جگہ ہوتی تھی. تو مسجد نبوی میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اسی جگہ بیٹھ کے آپ درس دیا کرتے تھے, ٹھیک ہے. اور جو گھر پہ آپ کی درس ہوتی تھی, درس کا سلسلہ ہوتا تھا, تو اس کی مطلب ایک الگ شان ہوتی تھی. تو علماء بیان کرتے ہیں امام مالک کے جنہوں نے حالات لکھے ہیں, جیسے ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے انہوں نے لکھا ہے کہ امام مالک حدیث بیان کرتے تو اس کے لیے بڑا اہتمام کرتے, بعض اوقات تو اس کے لیے غسل کرتے ورنہ وضو تو بہرحال کیا کرتے, اور اس کے مطلب داڑھی میں کنگھی کرتے اور خوشبو لگاتے, اچھے کپڑے پہنتے, اور پھر اس کے بعد مجلس میں تشریف لاتے. پھر جو آپ کی جو مجلس ہوتی تھی, تو ایک تو مجلس حدیث ہوتی تھی, اور میں نے بتایا لوگ اتنے خاموشی سے بیٹھتے تھے آپ کی مجلس حدیث میں, طلبا اتنا ادب ہوتا تھا کہ کوئی کسی سے کسی کو بات کرنے کی مجال نہیں ہوتی تھی. حتیٰ کہ آپ کے بعض تلامذہ کا بیان ہے کہ جو اوراق ہم لے کے آتے تھے لکھنے کے لیے, ان اوراق کو الٹنے پلٹنے میں بڑی احتیاط کرتے تھے کہ کہیں کھڑ کھڑ کی آواز پیدا نہ ہو. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اس قسم کے شور شرابی کو بھی خلاف ادب سمجھتے تھے, تو اس لیے وہ تلامذہ بھی بہت ہی باادب ہوتے تھے اور بہت یعنی سنجیدہ اور باوقار مجلس ہوا کرتے تھے. اسی طرح امام صاحب کی ایک مجلس ہوتی تھی ملاقات کی, ملاقات کی مجلس جو ہوتی تھی اس میں لوگ آ کے ملتے تھے, کبھی سوال بھی اس میں کوئی پوچھ لیتا تھا اور کبھی اور بات چیت ہوتی تھی. اس میں امام صاحب کا طریقہ یہ تھا کہ وہ جو ملاقات والی جگہ تھی اس میں قالین بچھے ہوتے تھے, کنارے پہ گاؤ تکیے لگے ہوتے تھے, گاؤ تکیے لگے ہوتے تھے, بیچ میں امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اپنی وہ نشست ہوتی تھی, مسند ہوتی تھی, اس پہ آپ بیٹھتے تھے. اور ایک چیز میں نے بڑی دلچسپ میں نے پائی, میں نے پہلی بار میں نے دیکھا کہ اس مجلس کے اندر جو پنکھیاں ہوتی ہیں نا, ابھی بھی استعمال کرتے ہیں, لوڈ شیڈنگ ہم کو اس کی ضرورت یاد دلاتی رہتی ہے, تو گھروں میں رکھتے ہوتے ہیں گوریلا فوج کے طور پہ, تو وہ پنکھیاں لوڈ شیڈنگ میں نکل آتی ہیں. پنکھیوں کا رواج اسی زمانے سے چلا آ رہا تھا, یعنی پہلی صدی ہجری میں بھی پنکھیاں ہوتی تھیں. پہلی بار میں نے اس روایت میں دیکھا کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پنکھیاں ہر شخص کو ایک پنکھی دے دیتے تھے. ظاہر مدینہ کا موسم گرم ہوتا تھا, گرمی کے موسم میں تو پنکھی کی ضرورت ہوتی ہوگی, تو لوگ پنکھی آہستہ آہستہ جھلتے رہتے تھے اور امام سے بات چیت کیا کرتے تھے, امام صاحب خاطر تواضع کرتے اور کھانا وغیرہ کھلاتے, ضیافت کرتے. تو خیر یہ اللہ تعالیٰ نے کو ایک شان دی تھی, بادشاہوں کو بھی وہ شان نصیب نہیں تھی. دور دور سے لوگ آتے تھے, یعنی مدینہ کے لوگ تو ہوتے ہی تھے اور باہر کے لوگ بھی. پھر ایک دلچسپ بات یہ کہ اس زمانے میں جو امرا تھے, علاقوں کے گورنر, فوج کے افسران, شہزادے, بڑے بڑے تاجر, سرمایہ دار, یہ لوگ بھی برکت کے لیے حدیث سننا چاہتے تھے اور محدثین کے پاس کبھی کبھی جایا کرتے تھے. جیسے آج کل لوگ جاتے ہیں, ذوق بدل گیا نا, لوگ جاتے ہیں مزاروں پہ چلے جاتے ہیں اور ایسے جیلی پیر ہوتے ہیں ان کے پاس چلے جاتے ہیں برکت کے لیے. اس زمانے میں ایسے لوگ جو ان کا رجحان ہوتا ہے, برکت کہاں ملے گی, وہ ایسے محدثین کیا ملیں گی, ایک حدیث سن لو, وہ کوئی عمل کی توفیق ہو جائے تو سبحان اللہ اور بڑی بات ہے, ورنہ بیٹھنے کی برکت بھی کم نہیں ہے.
तो ये बड़े बड़े लोग इमाम साहब के पास आया करते थे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, बाज़ उलमा ने नकल की है कि युशिकु अन यज़रिब अन्नासु अकबाद इब्न यतलबून इल्म फला यजिदून अहदन अअलम मिन आलिम المدینہ। ये इब्न असीर जज़री ने जामे उसूल में हदीस नकल की है कि करीब है कि एक ऐसा जमाना आएगा कि लोग अपने ऊँटों पर सवार होकर दूर दराज का सफर करेंगे, तो मदीना के आलिम से बड़ा आलिम उनको नहीं मिलेगा। तो कई उलमा कहते हैं कि इसका मिसदाक जो है ना इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह। तो जैसा कि इमाम सुफियान इब्न उयैना उनका यह कौल है कि इसका मिसदाक भाई इमाम मालिक है, इसी तरह इमाम अब्दुल रज़ाक सनानी वह भी कहते थे कि हदीस का मिसदाक जो है इमाम मालिक है। हम देखते हैं कहाँ कहाँ से लोग आते हैं हदीस उनसे सुनने के लिए। अच्छा, फिर जो ये तो मैंने आपको बताया उनके ज़ियाफ़त वाली जो एक मुलाकात की होती थी मजलिस, जो उनकी मजलिस हुआ करती थी हदीस की ना, उसमें तो किसी बड़े छोटे का फ़र्क नहीं होता था। जैसे सब ने बैठना है, शहजादे ने भी वैसा बैठना है, बादशाह खलीफा भी आएगा उसने भी वैसे ही आम लोगों की बैठना है। उसमें जो इम्तियाज जो होता था इमाम साहब का होता था, जो हदीस बयान कर रहे होते थे उनकी नशिस्त मुमताज़ होती थी। तो वाकया बड़ा मशहूर है, तारीख की कई किताबों में लिखा हुआ है। एक बार खलीफा हारून रशीद वो मैं और शहजादे जो ना वो समा करें, मैं खुद भी समा करूं बहरहाल। तो उसने इमाम साहब के पास भेज, तो इमाम साहब ने कहा भाई इस काम के लिए कल का दिन, कल मैं वक्त दे सकूंगा। अब हारून रशीद जो अपनी क़यामगाह पे वो इंतज़ार करता रहा कि इमाम साहब तशरीफ़ लाएंगे भाई, लेकिन इमाम साहब नहीं गए। इमाम साहब जो अपनी मजलिस से हदीस थी इमाम साहब वहीं पे थे। अब हारून ने बंदा भेजा कि भाई आप तशरीफ़ नहीं लाए, आपका इंतज़ार कर रहे हैं। तो इमाम साहब ने जवाब दिया, अल इल्म युज़ारु वला यज़ूरु, इल्म की ज़ियारत की जाती है, इल्म खुद किसी की ज़ियारत के लिए नहीं जाता। तो अब हारून ने कहा ठीक है मैं आता हूँ, लेकिन करीब पहुँच के फिर उसने बंदा भेजा कि इमाम साहब आप तमाम लोगों को मजलिस फारिग कर दें, फिर आके ये अपने खवास के साथ बैठ के हदीस सुनूंगा। तो इमाम साहब ने इससे भी इनकार फरमा दिया कि जो लोग बैठे हैं उनको नहीं हटाया जाएगा, आपने आना है तो आए और सुने हदीस। तो कहने का मकसद ये है कि ये हदीस का अदब खुद ही किया है, दूसरों से भी करवाया, और बड़े बड़े शाहों और खुलफा और उमरा की इमाम साहब ने इस बारे में परवाह नहीं। और ये एक आलिम की ना, ये एक आम ही समझे कि उसमें ये चीज़ होनी चाहिए, इतनी खुददारी और इतना जिसे कहते हैं इज्जत नफ्स, वो असल में इज्जत नफ्स नहीं, असल में वो इज्जत इल्म है। हमारे हजरत रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह उनके यहाँ जो तखस्सुस के लिए तलबा होते थे ना, तो वो बड़ी तरबियत उनकी करते थे इस लिहाज से कि जी आपके अंदर ये बात पैदा ना होने पाए कि जी हम जो औरा की और अफसरान की हुकाम की हम मुतासल ऐसी करें, नहीं, जो आजदी है वो अपने अकाबिर और असलाफ के लिए होनी चाहिए, ठीक है। और इन लोगों की तरफ तबीयत का चाव, और बिलखसूस इस तौर पर कि उनसे कोई दुनियावी मनफ़त हासिल हो, तो बहुत ही जहर है। तो बहुत इसे मना फरमाते हैं, तरबियत इस चीज़ की फरमाते थे। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि किसी बहुत बड़े अफसर ने फोन किया, अब मुझे जहन में नहीं उस पर अफसर था, बड़ा कोई बड़ी ही शख्सियत थी कोई हुकूमती सतह की, उसने फ़ोन किया। तो हज़रत मुफ्ती साहब रहमत था कि फ़ोन के लिए खादिम रखा होता था, खादिम भी वही तखस्स वाले होते थे, उन्हीं में से किसी के ज़िम्मे होता था, वो बदलते रहते थे कि वो फ़ोन पर बैठ जाता था। तो आजकल क्या मोबाइल तो नहीं था कि सीधा फ़ोन हो जाए ना, तो वो फ़ोन इंटरकाम होता था, दरमिया ही एक समझे फ़ोन होता है, उसके जरिए फिर वो मिलाता था, यानी वो टाइम होता था कि भाई हजरत इस टाइम फारिग होते हैं बात कर लेंगे। तो पहले फ़ोन उठा के कहता ठीक है जी मैं बात कराता हूँ आपकी हजरत से, तो इस तरीके से बात करा देता था। तो अब खुलासा ये कि वो साहब ने फ़ोन किया और उसने कहा कि अभी तो हजरत फारिग नहीं है, मैं आपकी बात कराता हूँ। उसके बाद वो तालिब इल्म भूल गया। बाद में फिर दो तीन दिन बाद जो है ना कोई ऐसी बात हुई, तो हजरत ने उससे पूछा भी कि फोन आया था, तो हजरत कहने लगा हजरत मैंने कहा था कि आपसे बात करवा दूंगा फिर मैं भूल गया। तो बजाय इसके कि हजरत उससे नाराज़ होते ना, हजरत बहुत खुश हुए
और उसको लकब हजरत ने दिया जारियत मालिक, इमाम मालिक की बांदी, ये उनका लकब हजरत ने दे दिया। और उसके पीछे भी एक वाक़ है कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की बांदी, वो कोई इससे बड़ी शख्सियत आई है और इमाम मालिक से मिलने के लिए, तो उनकी बांदी बाहर निकली, अभी कौन हो जी, उसने बताया मैं फलां अमीर हूँ या फलां शहजादा हूँ, जो कुछ उसने बताया अपना। तो उसने कहा ठहरे मैं जाके बताती हूँ। तो अंदर गई तो अंदर किसी काम में रखे भूल गई, बहुत देर गुजर गई। बहुत देर के बाद वो बेचारा बाहर वो खड़ा रहा, इंतजार करता रहा, और फिर जब उसने देखा कोई जवाब ही नहीं तो चला गया। तो बाद में उसने फिर उसको ख्याल आया तो उसने बाहर आके देखा बंदा चला गया। इमाम साहब को बताया कोई बड़ा कोई बंदा आया था, आपसे मिलना चाहता था। तो मुफ्ती रशीद सर रहमतुल्लाह अलैह इतने खुश हुए इस तालिबे इल्म से कि देखो इससे पता लगा है तुम्हारे अंदर दुनिया की मोहब्बत नहीं, वरना तुम तो मतलब बिल्कुल हक्का बक्का हो जाते और बिल्कुल इंतजार में रहते कि कब हम हजरत फारिग और हजरत को बताऊं कि इतनी शख्सियत बताया था। तो खैर इल्म का अदब होना चाहिए और लोगों से भी इल्म का अदब करवाना चाहिए, उनको तरबियत करवानी चाहिए इस चीज़ की। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का वो वाक़ा तो बहुत मशहूर है कि वो हदीस सुना रहे थे और हदीस सुनाते हुए चेहरा उनका मुतग़य्यर रहता था, लेकिन वो अपनी जगह से हिलते नहीं थे। जब हदीस उन्होंने सुनाई, पूरा कर दिया सिलसिला, उसके बाद उनके कपड़े को हटाया गया तो बिच्छू था, और बिच्छू ने कई दफ़ा डंक मारा था, लेकिन उनको हदीस के अदब की वजह से ही मुनासिब उसको हटाएं और हदीस में खलल पड़े। तो 50 साल तक इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने 50 साल तक इसी तरीके से हदीस का दरस दिया है। और इमाम साहब के समान निगार हैं, वो कहते हैं कि इतनी मुद्दत में सबक, यानी इतनी मुद्दत में दरस के दौरान सिर्फ एक या दो मौके ऐसे थे कि इमाम साहब उसमें हंसे हैं या मुस्कराए हैं, वरना पूरी मजलिस उनकी बड़ी संजीदा होती थी और उनकी मजलिस में यानी कोई मज़ा है या कोई उसमें कोई लतीफ़ा है या कोई उसमें पहेली है, ये चीज़ें नहीं होती। तो ऐसा नहीं कि उनकी तबीयत खुश्क थी, कि उनकी तबीयत में कोई माशाल्लाह कोई गुरूर था, ऐसा नहीं था, बल्कि सिर्फ असल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का अदब। अस्सलाम वालेकुम। ये सिग्नल बीच में टूट जाते हैं कभी कभी। अच्छा हम आगे चलते हैं, आवाज़ आ रही है? आवाज़ आ रही है? अच्छा, इमाम साहब के तलामिज़ा पे थोड़ी बात हम कर लेते हैं। जैसे इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के तलामिज़ा वो बहुत वसी इलाके में दूर दराज तक फैले थे, इसी तरह इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के भी तलामिज़ा बहुत दूर दराज इलाके तक वो दुनिया में फैले हैं। तो हिजाज मुकद्दस तो है ही, उसके अलावा तकरीबन पूरा जज़ीरतुल अरब जो था यानी हरमैन शरीफैन के अलावा, उसमें यमन भी आ जाता है, उसमें बहरैन वगैरह भी आ जाते हैं, या इसी तरह फिर शाम की तरफ आ जाएं तो शाम के तकरीबन तमाम शहरों में आपके शागिर्द मौजूद थे, वहाँ से आए हैं फिर इल्म लेके गए हैं, जैसे दमिश्क है, बैरूत है, हमस है, उर्दुन है, और ख़ास तौर पर बैतुल मक़दस है। एक मिनट ठहरिए भाई, नहीं दरवाजा बंद करें भाई। शाम का मैं आपको बता रहा था, इराक में कूफा बसरा में भी आपके तलामिज़ा वहां से भी आए हैं, इसी तरह मोसुल है, अलजीरा है, और बगदाद तो उस टाइम नया नया कायम हुआ था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो उलमा थे वहाँ पे जमा होने लगे थे। इसी तरीके से आप आगे चले जाएँ खुरासान की तरफ तो निशापुर, मरो, हमदान, इसी तरीके से अपना ईरान के ये जो इलाके हमारे बलूचिस्तान के साथ लगते हैं, फिर वस्त एशिया यानी मावराओ नहर में समरकंद, बुखारा, खारज़म, बलख वगैरह,
پھر مصر میں بطور خاص قاہرہ تو اس ٹائم نہیں تھا لیکن فسطاط مصر جسے کہا جاتا ہے، اسکندریہ مشہور شہر ہے، اسی طرح اسوان ہے جو سوڈان کے سرحد کی طرف لگتا ہے، پھر بلاد افریقہ میں تو بہت زیادہ، یعنی جو تیونس ہے، قیروان ہے، طرابلس ہے، طرابلس جسے ٹریپولی کہا جاتا ہے جو لیبیا کا دارالحکومت ہے، اسی طرح المغرب جسے مراکش کہا جاتا ہے، اور پھر اس سے آگے آپ چلے جائیں تو سب سے زیادہ جہاں پہ آپ کا علم پھیلا ہے وہ بالکل عالم اسلام کا آخری کونا آ جاتا ہے، یعنی اندلس میں، وہاں قرطبہ میں اور طلعتلہ میں، اسی طرح کیا کہتے ہیں مالقہ ہے، غرناطہ ہے، پھر آپ بحیرہ روم کی طرف آ جائیں جہاں پہ سسلی وغیرہ یہ جو جزیرے تھے، تو یہاں سے بہت زیادہ لوگ آپ کی طرف آتے رہے اور علم حاصل کرتے رہے، بعض علاقے تو ایسے تھے کہ براہ راست وہاں سے لوگ آئے تھے، بعض علاقوں میں جہاں شاگرد خود امام مالک کے براہ راست شاگرد نہیں تھے تو وہاں بالواسطہ آپ کا علم ضرور وہاں پہ پہنچا ہے، تو اس لیے امام صاحب سے جو لوگوں نے روایت کی ہے نا تو وہ اتنے زیادہ ہیں کہ ان کا احصا کرنا مشکل ہے، اگر آپ اس میں دیکھ لیں سیر اعلام نبلا دیکھ لیں یا تہذیب التہذیب یا تہذیب الکمال دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ شاگردوں کا حلقہ کتنا وسیع تھا۔ اچھا پھر آپ عجیب بات یہ کہ آپ کے جو حدیث آپ سے لینے والے ایک تو محدثین ہوتے ہیں لیکن ان کے علاوہ بھی لوگ لیتے ہیں صرف برکت کے لیے، تو ان میں خلفاء بھی شامل تھے، اور خلفاء میں آپ دیکھیں کہ پہلا یعنی عباسی خلفاء میں کتنے گزر گئے، منصور عباسی، مہدی عباسی، پھر جناب ہادی، پھر ہارون رشید، پھر امین الرشید، پھر مامون الرشید، یعنی ابو العباس صفا کو چھوڑ کے جو چھ متواتر جو عباسی خلفاء ہیں نا وہ چھ بلکہ سات ہو جائیں گے، منصور، مہدی، ہادی، ہارون، امین، مامون، ہاں چھ خلفاء ہیں، تو یہ متواتر آپ سے انہوں نے علم حدیث کچھ نہ کچھ انہوں نے لیا ہے، روایت انہوں نے لی ہے۔ اچھا پھر آپ دیکھیں ائمہ مجتہدین، آپ دیکھیں جو امام شافی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، امام محمد ہیں، امام ابو یوسف ہیں، تو یہ تین تو بڑے حضرات ہیں، ان میں دو تو احناف کے بڑے ہیں، تو انہوں نے بھی آپ سے حدیث لی ہے۔ پھر آپ آ جائیں ان کی طرف جو صوفیہ کرام ہیں، صوفیہ کرام میں آپ دیکھیں حضرت ذوالنون مصری ہیں اور فضیل بن عیاض کے ایک بیٹے تھے محمد بن فضیل، تو انہوں نے بھی آپ سے حدیث لی ہے۔ ثابت ابن زاہد ہیں، ابراہیم بن ادھم ہیں، یہ بڑے بڑے صوفیہ اکرام بھی آپ سے حدیث لیتے رہے، شعراء بھی آتے تھے آپ کے پاس برکت کے لیے حدیث لینے کے، تو ابو العطاہیہ مشہور شاعر ہے، اسی طرح اسمعی ہیں مشہور شاعر ہیں جو لغت کے ماہر تھے، اس طرح مازنی ہیں امام مازنی، ان لوگوں نے بھی آ کر آپ سے حدیث لی ہے۔ مورخین کا ایک طبقہ ہے جن میں موسیٰ ابن عقبہ ہیں، واقدی ہیں، علی ابن محمد المدائنی ہیں، اور اسی طرح امام ازرقی ہیں تاریخ مکہ والے، تو ایسے ایسے لوگوں نے آپ سے شرف تلمذ حاصل کیا ہے۔ اچھا اب ہم آ جاتے ہیں تھوڑا سا اس دور کے جو سیاسی پس منظر پہ آ جاتے ہیں کہ کیا حالات تھے وہاں پر اس زمانے میں، تو اتنا تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ جو ان کا ابتدائی زمانہ تھا علم حاصل کرنے کا وہ بنو امیہ کا زمانہ تھا، اور پھر جو درس کا آپ کا زمانہ تھا وہ زیادہ تر بنو عباس کا زمانہ تھا، اگرچہ آپ کا یوں سمجھیں کہ تدریس کی ابتدا بنو امیہ کے آخری زمانے میں آپ نے کر دی تھی، لیکن زیادہ جو درس کی شہرت ہے وہ بنو عباس کے دور میں ہوئی ہے، اور بنو عباس کا جیسے میں نے ذکر کیا کہ یہ چھ خلفاء نے تو آپ سے علم حاصل کیا ہے، ان میں منصور جو تھا وہ تو آپ کا معاصر تھا، عمر میں بھی تقریباً آپ کے برابر ہی تھا، اور دوسرا ایک زمانے میں آپ کے ساتھ مل کے بھی اس نے حدیث حاصل کی ہے، اگرچہ بعد میں وہ سیاست کی طرف آ گیا اور امام مالک تو اپنے مشغلے میں لگے رہے، تو خیر ان علماء کے امام صاحب کے ساتھ، ان خلفاء کے امام صاحب کے ساتھ بڑا اچھا تعلق رہا ہے، اور امام صاحب بھی ان سے ملتے ملاتے رہے ہیں، تو اس کا کیا حکم ہے، اس کا اس بارے میں یعنی کیا رائے قائم کی جائے، کیا یہ خلفاء جو تھے یہ سارے کے سارے بالکل خلافت علی منہاج النبوہ تھی اس لیے امام صاحب ان سے ملتے تھے، یا یہ کہ خلفاء کی جو ان میں سے بعض خلفاء کی بعض برائیاں ہیں، ایسے منصور کی بعض زیادتیاں ثابت ہیں، تو کیا
امام صاحب ان کی تائید کرتے تھے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان خلفاء کی جو غلطیاں تھیں ان کو بھی اپنی جگہ رکھتے تھے. اور باقی ملنا جو ہوتا تھا، ظاہر میں نے امام صاحب کا ملنا ایک بڑے باوقار طریقے سے ہوتا تھا، وہ کبھی بھی دنیاوی غرض سے نہیں ہوتا تھا، لیکن آپ گنجائش رکھتے تھے کہ ان آداب اور شرائط کے ساتھ ملاقات رکھیں. امام صاحب سے پوچھا گیا ایک بار کہ آپ ان لوگوں سے کیوں ملتے ہیں، تو امام صاحب نے کہا کہ اگر ہم بالکل ہی نہ ملیں ان لوگوں سے تو پھر ان کے سامنے حق بات کون بیان کرے گا. تو آپ کا ان لوگوں سے ملنا وہ نیک نیتی کے ساتھ ہوتا تھا، مسلمانوں کے مسائل پیش کرنے کے لیے یا ان کی جو غلطیاں ہیں ان کی اصلاح کے لیے ہوتا. تو اصل جو چیز خاص طور پہ جس پہ امام مالک میں عمل پیرا رہے اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی، جو میرے نزدیک جو صحیح تحقیق ہوئی ہے کہ وہ حضرات خروج کے قائل نہیں تھے کہ ان خلفاء کے، چاہے وہ بنو امیہ ہیں چاہے بنو عباس ہیں، کہ ان کے خلاف خروج کیا جائے، اس کے قائل نہیں تھے. جنہوں نے خروج کیا انہوں نے نیک نیتی کے ساتھ کیا، وہ بھی مجتہد تھے، یعنی جن علماء نے کیا ان کی بات کر رہا ہوں، تو ان کا مقام و مرتبہ یہ اپنی جگہ پر ہے. لیکن ان حضرات کا جو انداز تھا بین تھا، یعنی کلمہ حق بیان کرتے تھے، اور کلمہ حق بیان کرنے میں اپنے اوپر کوئی تکلیف آ رہی ہے، قید و بند ہے، کوئی اور اس سے بڑھ کے تکلیف ہے، اس کو برداشت کرتے تھے. لیکن فتنہ فساد پیدا کرنے والا کوئی کام اس کی تائید نہیں کرتے تھے، خروج کی شمولیت اختیار نہیں کیا کرتے تھے. اچھا، ایک جو بڑا واقعہ پیش آیا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ منصور کی جو ملاقات ہوتی تھی، اور اکثر یہ ملاقات ہی حج کے موقع پہ ہوتی تھی، ایسا کبھی نہیں ہو کہ امام مالک یہاں سے ادھر گئے. امام مالک نے ساری زندگی، جب انہوں نے درس مدینہ میں انہوں نے شروع کیا ہے، اس کے بعد سوائے حج کے مکہ گئے ہیں کوئی سفر نہیں کیا. اور مدینہ منورہ سے ان کو جو عشق تھا اور محبت تھی، تو وہ اس کی ان کو اجازت نہیں دیتی تھی کہ وہ کسی اور جگہ جائیں. تو بتا ہی رہا ہوں کہ منصور جو تھا، 140 ہجری کی بات ہے، خلیفہ تھا، وہ حج کے لیے آیا ہے اور ملاقات ہوئی ہے. اب منصور جو تھا وہ سوچ رہا تھا کہ میں نے ایک زمانہ دیکھا یہاں پر مدینہ میں کہ امام مالک اور ہم علم حاصل کرتے تھے، اور یہ ان کا بڑا غربت کا زمانہ تھا ان کا. تو اب وہ آئے کہ چلو دیکھو امام مالک کا حال کیا ہے، ہمارے پرانے ساتھی کا حال کیا ہے. ملاقات ہو گئی، اور اس ملاقات میں اور علماء بھی تھے، تو اپنے ایک تو ذاتی حالات تھوڑے بہت خیر خیریت وہ دیکھ لیا جیسا وہ دیکھنا چاہتا تھا. اور اس وقت خیر امام مالک ماشاء اللہ بہت خوشحال ہو گئے تھے اس زمانے میں. تو خیر منصور نے کہا کہ امام مالک سے کہا کہ ابو عبداللہ، ان کی جو کنیت تھی ابو عبداللہ، میں فقہی اختلافات دیکھ دیکھ کے پریشان ہو گیا، تو آپ جو نا حجاز میں جو علم ہے نا وہ سب سے زیادہ ہے علماء حجاز کے پاس، تو آپ کوئی ایسی کتاب آپ تصنیف کریں کہ جس کے اندر اعتدال ہو، جس میں اعتدال ہو، نہ جناب اس میں زیادہ سختی ہو نہ اس میں زیادہ نرمی ہو. عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عباس، ان تینوں کا علم اس کے اندر جمع ہو جائے. تو مقصد کیا تھا منصور کا؟ منصور نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کو میں نافذ کر دوں اس کتاب کو، اور تمام عالم اسلام میں وہ ایک ہی قانون چلے. اچھا، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس زمانے میں فقہ حنفی کی تدوین کا کام پہلے سے ہو رہا تھا، اور بڑے زور و شور کے ساتھ ہو رہا تھا، بلکہ یوں سمجھے قریب بتکمیل تھا. پھر منصور نے ایسی بات کیوں کہی؟ تو یہ تھوڑا سا سوچنے کی بات ہے کہ منصور کو پتہ نہیں تھا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ خود وہیں کوفہ میں، عراق میں وہ کام کر رہے ہیں. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس منصور کا زیادہ التفات اس جانب نہیں تھا، یقیناً اس کو معلوم ہوگا، لیکن اس کے نزدیک جو عراق کے علماء تھے ان کی کوئی خاص قدر وہ نہیں کرتا تھا. مقام مرتبہ سب پتا تھا، لیکن جسے ایک طبی رجحان جسے کہتے ہیں نا، وہ طبی رجحان اس کا مدینہ کے علماء کی طرف زیادہ تھا، تو اس لیے اس نے ان سے یہ کہا. تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ سنا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ کتاب ایسی بن جائے اور فقہی اختلافات کا اس میں حل ہو، اسی کو ہم سارے عالم اسلام میں نافذ کرا دیں، تو امام مالک نے اس سے معذرت کی، جبکہ سارے علماء دیکھ رہے تھے یار یہ تو بڑا مقام مل رہا ہے ان کو کہ انہی کا قانون، انہی کی فقہ پورے عالم اسلام میں نافذ ہوگی نا، بہت بڑا مقام ان کو مل رہا ہے.
तो ये तो फौरन आगे बढ़ के लेंगे। लेकिन इमाम मालिक की आप शान देखें कि उन्होंने माजरत की और उन्होंने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना इल्म सहाबा को दिया तो उसके बाद सहाबा मुख्तलिफ मुल्कों में फैल गए और फिर सहाबा के फतावा, सहाबा के आसार और उनका इल्म वो अपने अपने मकाम में उनके वरसा से यानी ताबईन से वो फिर उलमा फुकहा तक पहुंच गया और हर जगह के लोगों ने उन फतावा और उन कवानीन पर अमल करना शुरू किया और वो उनके आदी हो गए, वो उन पर आदी हो गए, उनके आदी हो गए। तो अब आप एक ऐसे आदमी को आप मजबूर कर रहे हैं कि वो सारे आलम इस्लाम को एक राय पे ले आए कि जिस आदमी की अकल में भी गलती हो सकती है, यानी अपनी तरफ इशारा कर रहे हैं कि मेरी अकल में भी गलती हो सकती है और सेहत नकल में भी मुझसे गलती हो सकती है, तो पूरे आलम इस्लाम को आप उसकी पैरवी पे मजबूर करें तो ये बात दुरुस्त नहीं है। तो ये बहुत बड़ी बात थी, यानी एक इलम का इतना ऊंचा मकाम और उसके बावजूद साथ में जो कहते हैं तवाज़ो, साथ में तवाज़ो की इंतहा मसलहत भी थी बहुत ज्यादा इसमें। और मैं ये कहता हूँ जो जितना बड़ा आलिम होता है ना उसके उसके इलम की पहचान इससे होती है कि अपने इलम की कमजोरी का जो पहलू है उसको पता होता है। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने ये जो कहा कि अकल में भी गलती हो सकती है, बात उन्होंने ऐसा नहीं कि उन्होंने झूठ कहा है, बहरहाल वो इंसान थे, उनके किसी इज्तिहाद में किसी राय में गलती का इम्कान तो था। इसी तरह उन्होंने कहा कि सेहत नकल में गलती हो सकती है, तो जाहिर है वो इंसान थे, पूरी कोशिश करते हैं सिकात से लेने की, फिर भी गलती का इम्कान था। तो जो आदमी जितना बड़ा आलिम होता है अपने इलम का अगर कोई पहलू कमजोर हो तो उसको मद्देनजर रखता है, वो ये नहीं कहता मैं गलतियों से पाक। जो जितना बड़ा जाहिल होगा वो उतने ही जोर से दावा करेगा कि जी मेरी बात यकीनी है और मेरी बात पक्की और ठक्की है। तो ये अहले इलम का और अहले जहल का ये फर्क होता है। तो खैर जब ये बात होगी तो फिर मंसूर ने कहा कि अगर आप मेरी बात मान लेते तो फिर मैं ऐसा ही करता, यानी पूरे आलम इस्लाम में आपके फ़िक़्हे मालिकी को मैं नाफिज़ करा देता। तो खैर ये बड़े लोगों की बड़ी बातें हैं, लेकिन जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का ये मुख्तलिफ खुलफा से जो ताल्लुक था उसमें ज़ाती नफ़े का तसव्वुर ही नहीं था और एहकाक हक मकसद था या उन उन लोगों को इल्मी फ़ायदा पहुँचाना मकसद था। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि मैं कई दफ़ा मेरी अबू जाफर मंसूर से मुलाकात हुई है लेकिन मैंने कभी उसके हाथ को बोसा नहीं दिया, जबकि उस ज़माने में ये लाजिम था और बड़े बड़े यानी मुअज्ज़ज़ लोग और उलमा भी जब मिलते थे तो बोसा देते थे और शरण इसमें हरज भी नहीं था, लेकिन इमाम मालिक इसको जो एक इल्मी वक़ार उसके ख़िलाफ़ समझते थे। तो खैर एक बार इमाम एक और वाक़े के मंसूर ने एक बार इमाम मालिक से पूछा, यानी ये तो मैंने आपको 140 वाली बात बताई, 140 हिजरी कि मंसूर ने कहा किताब लिखें और फ़िक़ी वो एक आप मुसौदा लिख दें, एक कानून नामा लिख दें, उसको हम नाफिज़ कराते हैं, माजरत कर दी। दूसरी बार 150 हिजरी में मुलाकात हुई है तो उसमें मंसूर ने कहा कि इमाम मालिक से कि जी आपके तो बाल सफ़ेद हो गए इतनी जल्दी। तो अब ये बात जो थी ना एक समय खामखा की बात थी ना, तो इमाम मालिक ने भी उसके अंदर वैसे ही जवाब दिया और कहा भाई जिसकी उम्र ज़्यादा थी उसके बाल सफ़ेद हो जाते। फिर उसने कहा कि मैंने ये देखा है कि आपने मुअत्ता में अब्दुल्ला बिन उमर की रवायात ज़्यादा ली, ये क्यों? ये एक समझे एक टेक्निकल बात उसने पूछी फ़न हदीस से मुताल्लिक, क्योंकि खुद मंसूर फ़न हदीस से अच्छी मुनासिबत रखता था। तो इमाम साहब ने उसका बड़ा मुनासिब जवाब दिया, उन्होंने कहा कि भाई अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो मदीना मुनव्वरा में वो आखिरी सहाबी थे कि जो जो ज़खीरे हदीस को नकल करते थे। वैसे तो अब्दुल्ला बिन उमर के अलावा भी बाज़ सहाबा बाद में ज़िंदा रहे हैं जैसे हज़रत सहल इब्न साद वगैरह, लेकिन उनसे बाज़ अहादीस मनकूल हैं, गिनी चुनी ना अहादीस बयान करने वाले मुहद्दिसीन सहाबा की बात कर रहे थे कि उनमें अब्दुल्ला बिन उमर आखिरी सहाबी थे जो मदीना मुनव्वरा में थे और लोग उनसे इस्तिफ्ता करते थे, उनसे हदीस पूछते थे, फिर उसके मुताबिक अमल करते थे। तो खुलासा ये हुआ इमाम मालिक के जवाब का कि हमारे यहाँ उनका इलम बहुत ज़्यादा फैला है मदीना मुनव्वरा में, इसलिए मैंने भी उन्हीं की रवायत ज़्यादा ली। एक रवायत में यह कि इमाम मालिक से पूछा गया कि आपने अब्दुल्ला बिन मसूद की रवायात क्यों नहीं ली और आपने फ़लाँ साहबी की कूफा के इराक़ के साहबा जो थे ना दादा उनकी रवायात आपने क्यों नहीं ली,
یہ بھی کسی خلیفہ ہی نے آپ سے پوچھا تھا، غالباً امام جو خلیفہ مہدی تھا اس نے پوچھا تھا، تو امام مالک رحمۃ اللہ نے جواب دیا کہ ان حضرات کا علم تو اپنی جگہ پر تھا لیکن ان کا علم صحیح سند سے مجھے پہنچا نہیں، چونکہ وہ عراق میں تھے اور عراق میں ان کا علم پھیلا ہے، تو اس لیے مجھے صحیح سند سے پہنچا نہیں، اس لیے میں نے نقل نہیں. اچھا ایک دلچسپ بات آپ کو بتاؤں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا حدیث میں کتنا بڑا مقام ہے، اور اس زمانے میں بلکہ تقریباً 300 صدیوں تک یہ تھا کہ جو جتنا زیادہ سفر کرتا تھا اتنا بڑا محدث شمار ہوتا تھا. آپ دیکھ لیں محدثین کو، خاص طور پہ ہمارے جو سیاہ ستہ والے حضرات ہیں، کہ انہوں نے کتنے زیادہ اسفار، تقریباً پورے عالم اسلام کو انہوں نے کھنگالا ہے. اکثر و بیشتر آپ کو ایسا نظر آئے گا. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی شان ہی الگ تھی. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو آپ مکہ اور مدینہ کے درمیان ہی دیکھیں گے. انہوں نے کبھی عراق کا سفر کرنا یا شام کا سفر کرنا، یعنی دیگر شہروں میں ادھر ادھر لمبے لمبے سفر کرنا امام مالک کا ثابت نہیں. جو حاصل کیا انہوں نے مکہ یا مدینہ کے محدثین سے حاصل کیا، اور اسی کے اندر اللہ نے اتنی برکت دی اور اس علمی رسوخ ان کو ایسا دے دیا کہ یوں سمجھیں کہ ہمارے جو ائمہ اربعہ ہیں تو امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بعد دوسرے نمبر پہ امام مالک ہی ہیں. اچھا اب ہم تھوڑا سا سیاسی مسئلہ بیان کر رہا تھا، دوسری طرف میں چلا گیا. سیاسی صورتحال میں جس طریقے سے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے حکومتی جبر و تشدد کا سامنا کیا، امام مالک کو بھی اس قسم کے حالات درپیش ہوئے. جبکہ یہ خلفاء ظاہراً بہت زیادہ ادب کیا کرتے تھے امام مالک کا، لیکن ہوا کیا کہ جب وہ خروج ہوا ہے نا علویوں کا، یعنی نفس زکیہ کا خروج ہوا ہے، اور اسی مسئلے میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو جناب دباؤ، ان کو دباؤ ڈالا گیا کہ قاضی القضات بن جائیں، نہیں بنے تو پھر جیل میں ڈال دیا، نظر بند کر دیا. تو امام مالک بھی اسی زمانے میں وہ ابتلا کے اندر آئے. ہوا یہ کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب ہے، اور وہ ایک حدیث کی بنیاد پر ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مکرہ کی طلاق واقع نہیں ہوتی. احناف کے یہاں ہو جاتی ہے، یعنی کسی شخص کو اگر آپ کنپٹی پہ مثلا پستول رکھ کے یا گردن پہ خنجر رکھ کے کہیں کہ طلاق دے، وہ طلاق دے دے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک طلاق واقع نہیں ہوتی، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک طلاق واقع ہو جاتی ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک طلاق واقع ہو جاتی ہے، امام مالک کے نزدیک نہیں ہوتی. امام مالک یہ کہتے ہیں بھی اس سے جبری اس سے کہلوایا گیا، اس نے خوشی سے تھوڑی کہا ہے، تو بطیب خاطر اس نے نہیں کہا، ٹھیک ہے. تو جبکہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی وہ جو حدیث ہے کہ ثلاثن جدہن جدن وحزلہن جدن، وہ ہے کہ اگر ایک آدمی مذاق میں بھی طلاق دیتا ہے تو طلاق ہو جاتی ہے، تو اسی طریقے سے اگر ایک آدمی اکراہ کی حالت میں طلاق دے گا تو یہ طلاق، یعنی یوں سمجھے کہ مستثنا امور میں سے ہے، اس میں ہو جائے گی. امام مالک کہتے ہیں نہیں، تو جبر ہے، جب وہ دل سے راضی نہیں تو طلاق کیسے ہوگی. اور ایک حدیث بھی ہے جس سے وہ استدلال کرتے ہیں. تو خیر جب امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فتویٰ دیا، اس کے ساتھ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جو ہے نا وہ یہ بھی کہتے تھے کہ یہ جو مسئلہ تھا نفس زکیہ اور منصور کے آپس میں، جس میں آخر میں نفس زکیہ کو شکست ہوئی، قتل ہوئے ہیں، اس کا میں آپ کو تاریخی پس منظر تو کسی موقع پر پہلے بتا چکا ہوں کہ جب یہ عباسی تحریک چل رہی تھی، ابھی خلافت ان کو ملی نہیں تھی، تو اس میں انہوں نے بنو ہاشم کو بھی شامل کیا تھا اور نفس زکیہ کے بارے میں طے کیا تھا خلیفہ اس کو بنائیں گے. لیکن بعد میں جب خلافت مل گئی اور بنو مروان کو انہوں نے تہس نہس کر دیا، تو خلافت پہلے صفاح نے پھر اس کے بھائی منو نے بنو ہاشم کو پوچھا ہی نہیں، تو نفس زکیہ تو محروم رہ گیا، ان کا خاندان محروم رہ گیا. تو اب صفاح کے زمانے میں تو چونکہ صفاح جو نا ان پہ بنو ہاشم پہ بہرحال مہربانی بہت کرتا تھا، خرچہ ورچہ بہت ان کو دیتا تھا، اس طریقے سے اعزاز و اکرام کرتا تھا، جب منصور آیا تو بخیل بھی تھا، اس نے وہ خرچہ ورچہ بھی بند کر دیا. پھر ان لوگوں کو شکایات پیدا ہو گئی کہ آپ نے خلافت بھی نہیں دی اور سلوک بھی آپ ہمارے ساتھ اچھا نہیں کر رہے، تو مسئلہ پھر بڑھتا گیا. پھر انہوں نے خروج کر دیا، پھر اس میں وہ نفس زکیہ اس میں جاں بحق ہو گئے سرکاری فوج کے ہاتھوں. تو جس طریقے سے امام وہ حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وہاں کوفہ میں وہ منصور کے ان افعال پر بڑی سخت تنقید کرتے تھے
इधर इमाम मालिक तौर पे कहते थे कि खिलाफत आइनी तौर पे नफ्स ज़किया का हक था। ये बात करते थे, कोई फितरत के लोगों से कहते नहीं थे आप खड़े हो जाओ, बल्कि नफ्स ज़किया ने खुरूज मदीना में किया था, इमाम मालिक उनका खुरूज में अमलन शरीक नहीं हुए। लेकिन जो बात थी वो बताते थे कि भाई इसी शख्स के साथ मुआहदा किया गया था खलीफा बनाने का, और फिर उसको खिलाफत दी गई, ये हुकूमत की बहुत बड़ी ज्यादती है। अच्छा, अब उस पर कुछ लोगों ने इमाम साहब से ये पूछा, और फिर जो अब्बासी अफवाज आई हैं उन्होंने फिर मंसूर के लिए दोबारा बैत ली है। तो मंसूर के लिए जो दोबारा बैत ली गई, तो इसके बारे में लोगों ने पूछा इमाम साहब से कि ये जी हमसे बैत ली गई है मंसूर की, तो इसके बारे में क्या हुक्म है। तो इमाम साहब ने कहा भी देखो तुमने खुशी से बैत की है या जबरन बैत की है, तो तुम्हें पता होगा। अगर तुमने खुशी से बैत की है फिर तो बात अलग है, और अगर जबरन तुमने बैत की है तो शरीयत में जबर का एतबार नहीं है। फला हदीस से ही मालूम होता है कि अगर किसी से जबरदस्ती तलाक दिलवाई गई तो तलाक वाक़ नहीं होगी। अभी इमाम साहब के तो दो चार अल्फाज जो है वो बहुत अहमियत रखते थे, वो चल गए और नकल होते होते जनाब वो मंसूर तक पहुंच गए। और मंसूर को जब भी पता लगा कि इमाम साहब ये कह रहे हैं कि भाई जबरी तलाक भी नहीं होती और जबरी बैत भी नहीं होती, तो मंसूर परेशान हो गया। तो उसने फिर इमाम साहब को पैगाम भेजा कि आप ये फतवा दें कि भाई जबरी तलाक का, जबरी तलाक जो है जो आप कहते हैं कि उसका कोई एतबार नहीं, ये फतवा जो नहीं आप वापस ले लें अपना फतवा, क्योंकि आप इसके फतवे की वजह से लोग हमारी बैत से बरगश्ता हो जाएंगे। तो इमाम साहब ने कहा ये तो मेरा पुराना फतवा है, कोई नया फतवा थोड़ी है कि मैंने आज फतवा दिया हो। तो मेरा तो एक ज़माने से ये मज़हब है और तहकीक यही है कि जबरी तलाक जो है वो नहीं वाक़ होती, तो मैं कैसे वापस ले लूँ आपके कहने से, इल्ला ये कि आप कोई मुझे शरी दलील दें। तो खुलासा ये कि फिर मंसूर का गुस्सा आ गया और मंसूर ने फिर हुक्म दिया कि इमाम साहब को 70 कोड़े लगाए जाए। चुनाचे इमाम साहब को मदीना का गवर्नर था उसने उन्हें गिरफ्तार किया और पकड़ के मदीना में जो कसर इमारत था वहाँ उनको लाया गया और फिर जल्लाद ने उनको 70 कोड़े लगाए। और ये कोड़े बहुत यानी शिद्दत के कोड़े थे, जिसकी वजह से इमाम मालिक के जो दोनों कंधे थे, जो कंधों की हड्डियां तक मुतासर हुई हैं, और कंधे जैसे कहते हैं कंधा उतर गया अपनी जगह से ना, वो हड्डी मुतासर हो गई अपनी जगह से। और फिर उसके बाद इमाम साहब को जना ऊंट पर बिठाया गया और पूरे मदीना में उनको घुमाया गया ताकि उनकी तजलील हो। और इमाम साहब ऊंट पे बैठे हुए भी बारह होश हवास में थे इतने कोड़े लगने के बाद भी, और आप कहते थे भी जो मुझे जानता है तो वो तो जानते ही है, जो मुझे नहीं जानता तो मुझे वो देख ले पहचान ले, मैं हूँ मालिक इब्ने अनस और मेरा फतवा है कि जबरी तलाक नहीं होती। तो ये इन उलमा की हक गोई थी और इनका हौसला था, इनकी हिम्मत थी कि हुकूमत के जबर के सामने डट जाते थे और किसी किस्म की तकलीफ और इम्तिहान से फिर घबराते नहीं थे। बहरहाल मंसूर ने और उसके गुमाश्तों ने तो ये सब कुछ किया था इमाम साहब को जलील करने के लिए, लेकिन अल्लाह ने इमाम साहब की शान को और बढ़ा दिया। ये जो वाक़ है सन 147 हिजरी का है, यानी नफ्स ज़किया के खुरूज के 2 साल बाद का। तो बहरहाल देखिए ये वाक़यात ऐसे हैं, जैसे हम कहते हैं बनू अब्बास के खलीफा अच्छे थे, उनमें बहुत सारी खूबियाँ थी, लेकिन फिर इस किस्म के वाक़यात जो अपने खास जैसे कहते हैं कुर्सी को महफूज रखने के हवाले से, कभी कुर्सी लेने के हवाले से, कभी जनाब कुर्सी को मजबूत रखने के हवाले से आपको नजर आएंगे कि जिससे फिर उनके दामन पर धब्बा भी लगता है। और जो एक वाकया है फिर जाहिर है हम तारीख को हम बदल नहीं सकते, और जिसने खुद अपने दामन पे धब्बे लगना गवारा किया है उसने परवाह नहीं की, तो हम क्यों परवाह करें कि बिला वजह सफाइयाँ देते फिर। बहरहाल ये जो कोड़े लगाने का जो वाकया था, ये जो कुछ भी हो कहते हैं बाद में खलीफा मंसूर ने इससे बरात का ऐलान किया। उसने कहा जी इसने जो कोड़े मारे हैं इसने अपनी मर्जी से मारे हैं और मुझे इसका इलम नहीं था। तो इसने फिर जो मदीना का जो गवर्नर था जाफर बिन सुलेमान, तो मंसूर ने उसको माजूल कर दिया। तो माजूल ही नहीं किया बल्कि गधे पे कहा के सवार करके उसको बगदाद भेजो मेरे पास ना, और इमाम साहब की खिदमत में खत लिख दिया जी मुझे इस वाक़े का इलम नहीं था, मैंने कोड़े मारने का हुक्म नहीं दिया था और बहुत ज़्यादा आपसे माजरत। इमाम साहब ने भी खैर माफ़ कर दिया। कहते हैं उसके बाद ये हज के लिए आया तो फिर मिला
और कहा, दोबारा जुबानी भी यही बात की कि मैंने ना कोड़ों का हुक्म दिया था, मुझे इल्म भी नहीं था। इमाम साहब ने कहा आपको पता नहीं होगा। तो खैर उसके बाद यानी खुद मंसूर के यहाँ भी उनकी इज्जत पहले से ज्यादा बढ़ गई। उसने कहा कि जब तक आप हैं ना तो हरमैन शरीफैन के सरदार आप हैं, और जिसका ताल्लुक भी आपकी ज़ात से है तो वो महफूज है। और फिर इमाम साहब ने कहा कि भाई मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़राबत की वजह से मैंने आपको माफ़ कर दिया, आपको भी और जाफ़र बिन सुलेमान को भी, जिसने जो कुछ भी किया वो मैंने सब मैंने माफ़ कर दिया। आपको इसी किस्म की मिसाल आगे इमाम अहमद बिन हम्बल के उनके वाक़यात के अंदर भी आपको मिलेगी, इंशाल्लाह अपने जगह पर हम उसको बताएंगे। उसको टाइम कितना हो गया? अच्छा, अगले दौर में हम आते हैं जो महदी का ज़माना था, खलीफा महदी। खलीफा महदी में आपको बता चुका हूँ तारीख के सेशन में कि वो नरम तबीयत का आदमी था, और इमाम साहब से तो उसने जब शहजादा था तब इल्म हासिल किया था, तो इमाम साहब उसके उस्ताद भी थे, और उम्र में भी ज़ाहिर इमाम साहब से बहुत छोटा था। तो जब वो मदीना मुनव्वरा आया तो दोनों ने यानी मुआनका किया, और इमाम साहब ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन आप, उसको तलकीन की कि जो महाजरीन अंसार हैं उनकी औलाद हैं। वो कहत की वजह से मदीना में उस साल कहत आया, वो था पूरे हिजाज में बल्कि कहत था, तो उनके लिए इमाम साहब ने ताकीद की कि उनके लिए इमदाद करें। तो खैर फिर महदी ने एक बड़ी रकम 25 लाख दिरहम कहते हैं वो इमाम साहब के हाथ में दिए कि अब अपने हाथ से आप तकसीम करें। इमाम साहब ने वो रकम फ़ौरन अपने शागिर्दों को दे दी कि भाई ये फौरी तौर पर जितने भी ज़रूरतमंद हैं उनको अपनी अपनी जगह पर पहुँचाएँ। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की एक आदत थी कि मदीना मुनव्वरा में आप कभी सवार होके नहीं चलते थे, मदीना में हमेशा पैदल चलते थे। एक बार आपसे पूछा गया, बल्कि ये महदी का वाकया है कि उसने आपको मदीना में आया तो अपने जो मदीना में जो कसर इमारत था वहाँ कहा तशरीफ़ ले आए, और सवारी भेज दी कि इस सवारी पर बैठ के तशरीफ़ ले आए। तो इमाम साहब ने सवारी वापस कर दी और कहा कि मैं मदीना में कभी भी सवार नहीं होता, पैदल ही चलता हूँ। जिन गली कूचों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कदम रखे हैं तो वहाँ उन्हें सवारी से रौंदना मैं अदब के खिलाफ समझता हूँ। हारून रशीद के दौर में ये 169 में खलीफा महदी का इंतकाल हो गया, फिर हारून रशीद आ गया, और वो पहले ही साल वो हज के लिए आया है, जब वो हज के लिए पहुँचा है तो बहुत ज़्यादा उसने भी इमाम साहब की उसने इज्जत और उनकी इज्जत अफजाई की। ये वाक़ हारून रशीद ही का है जो मैंने आपको पहले बताया था ना, महदी का नहीं बल्कि हारून रशीद का है कि मौत्ता तो ज़माने मशहूर हो चुकी थी, तो उसको देखा, उसमें ये देखा कि इसमें अब्दुल्ला बिन मसूद की रवायात उसमें नहीं है, ठीक है, और हज़रत अली की भी रवायात मौत्ता के अंदर आपको ना हज़रत अली की रवायात मिलेंगी ना अब्दुल्ला बिन मसूद की रवायात मिलेंगी, इल्ला ये कि इक्का दुक्का कोई रवायत आ जाती है, वो यानी ज्यादा रवायतें नहीं, इक्का दुक्का तो होंगी ज्यादा नहीं। तो वो पूछा उन्होंने कि जी आपने अब्दुल्ला बिन मसूद का इलम नहीं लिया, अब्दुल्ला अली का इलम नहीं लिया, अब्दुल्ला बिन अब्बास की रवायात भी मौत्ता में बहुत कम है। तो ये मौत्ता की जहाँ खूबी यह है कि उसमें सनद बहुत आली है, वहाँ उसमें ये कमी बहरहाल है कि उसके अंदर मुख्तलिफ शहरों के सहाबा के इलम जमा नहीं है। उसमें ख़ास मदीना के जो सहाबा थी या बाज़ मक्का के सहाबा थे उनका इलम है, उस इलम के अंदर जो एक हम जहती है आपको वो नहीं मिलती है। तो वो सवाल हारून रशीद ने किया तो इमाम साहब ने वही जवाब दिया कि ये हमने जो इलम हासिल किया अपने शहर के उलमा का हासिल किया है, और इन बुजुर्गों का इन सहाबा का जो इलम था वो दीगर शहरों में फैला है। तो खैर जी कुछ मैंने वाकयात तारीख उम्मत मुस्लिमा में भी हारून इनके नकल किए, इमाम मालिक के और फलहा वगैरह के, वहाँ भी आप देख लीजिएगा। हारून रशीद ने एक दफ़ा इनसे कहा कि जो तकरीबन मंसूर ने बात कही थी वो भी बात तकरीबन हारून रशीद ने कही, अब तो मौत्ता तैयार हो चुकी थी, मशहूर हो चुकी थी, तो इसने कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि मौत्ता को हम खाना काबा में लटका दें और तमाम मुसलमानों को हुक्म दें कि ये खाना काबा में लटकी हुई किताब पर अमल करें अपने इख्तलाफी मसाइल में। तो इमाम साहब ने भी यहाँ भी वही जवाब दिया, मंसूर को जवाब दिया कि भैया सहाबा कराम का इलम मुख्तलिफ जगहों पर फैला है और जहाँ के लोग जिस इलम पे अमल करते हैं उनको वही महबूब है, उनको उस पर चलने दें, जबर ना करें।
अच्छा जी, थोड़ा सा हम शिक्षा मालिकी के तारुफ पर हम थोड़ा आते हैं, टाइम तो बहुत थोड़ा रह गया है। और शिक्षा मालिकी में आप ये देखें कि सबसे बुनियादी चीज जो है ना शिक्षा मालिकी में, वो है तामुल अहले मदीना। अच्छा, पहले मैं थोड़ा सा आपको मौत्ता के बारे में दो चार बातें आपके सामने कह दूं, फिर हम फिकह मालिकी पे आते हैं। जब तक मौत्ता को नहीं समझेंगे तो फिर फिकह मालिकी को कैसे समझेंगे। मौत्ता के बारे में जो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, जाहिर है इतनी बात तो सब जानते हैं, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इसको रवायत करते थे अपने हलका दर्स में, मस्जिद नबवी में, अपने घर में, और सैकड़ों बल्कि हजारों शागिर्दों ने उसको सुना और दर्जनों ने उसको नकल किया। तो शुरू में जो मौत्ता में जो रवायात थी ना, कहते हैं 10,000 हदीसें थी मौत्ता में, और इमाम साहब जो है ना उसमें छांटी करते रहे कि इसको भी छोड़ दें, इसको भी छोड़ दें, इसको भी छोड़ दें। बाज रवायतों तो तुरुक के लिहाज से थी, एक ही हदीस है वो 7-8 तुरुक से मरवी है। इमाम साहब पहले सारी तुरुक बयान करते थे, फिर आपने उसको भी छोड़ दिया, उसको भी छोड़ दिया, बस ये जो एक सनद है बस इसी को रहने दे, बात इससे समझ में आ जाती है। तो बार बार उसमें तनकी होती रही, तो आखिर में वो तकरीबन 1,700 लगभग 1,700 अहादीस उसमें रह गई। ठीक है, तो इनमें से जो मरफू अहादीस हैं वो 600 हैं, लगभग 600 हैं, और जो मौकूफ रवायात हैं वो हैं कोई 600 के करीब मौकूफ रवायात हैं, और मरासील 200 से कुछ ऊपर हैं, और जो ताबईन के फतावा और अखबाल वगैरह वो भी कोई 300 के लगभग हैं, 285 लगभग। तो मजमूई तौर पर फिर ये कोई 1,700 रवायात बन जाती हैं। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने इस किताब को जो यानी इस हद यहाँ तक पहुँची है ना, ये तरतीब और इसकी तनकी, इसमें 40 साल लगे हैं उसको, यानी 40 साल तक इसको बयान करते रहे और लोग अमाली उसकी लिखते रहे, फिर उसमें तनकी होती रही, और तब जाके ये किताब इस शक्ल में पहुंची जो हमें ये मिलती है। फिर इसमें आप ये देखें कि मौत्ता को जो नकल करने वाले लोग हैं, जैसे मैंने कहा बहुत कसरत से इसके नाकलीन हैं मौत्ता के, और इमाम यहिया बिन यहिया की जो मौत्ता है, जो अंदलुस के बड़े आलिम थे, इमाम साहब के खास शागिर्द थे, ठीक है, 2 दफ़े इमाम साहब के पास आए हैं और मौत्ता सुनी है। इसी तरीके से इमाम मोहम्मद इमाम हनीफा के जो शागिर्द हैं, उन्होंने भी मौत्ता सुनी है, मौत्ता मोहम्मद के नाम से मशहूर है। इसी तरीके से जनाब यहिया इब्ने बुकैर हैं, मुसब इब्ने अब्दुल्ला हैं, और सुवैद इब्ने सईद हैं, ये बहुत सारे उलमा हैं जिन्होंने इमाम साहब से मौत्ता को नकल किया है। और मौत्ता में आप यूँ समझें कि इसमें अहले हिजाज के इलम का खुलासा इसके अंदर जमा हो जाता है, और ज़ाहिर है अहले हिजाज का जो इलम है उसमें यानी बहुत कुछ हुआ है, यानी ऐसी रवायात भी बकसरत हैं कि जिनको दीगर फ़िक्ही मुश्तहिदीन ने उनसे इस्तदलाल किया। चुनाचा मौत्ता की बहुत सी रवायात से अनाफ भी इस्तदलाल करते हैं, शवाफ़ी भी इस्तदलाल करते हैं, हनाबिला भी उनसे लेते हैं। और आप ये देखेंगे कि मौत्ता के इसलिए शारहीन भी आपको हर तबके से मिलते हैं, मालकिया तो है ही, मालकिया के अलावा शवाफ़ी ने भी इसकी शरह लिखी हैं और अहनाफ ने भी लिखी हैं। अहनाफ में सबसे जो बड़ी शरह है वो तो हमारे शेख के शेख हज़रत मौलाना ज़करिया साहब महाजिर मदनी रहमतुल्लाह अलैह की औजुज़ुल मसालिक जो है, वो मौत्ता की बहुत ही शानदार शरह है। और पुरानी शुरुआत में आप देखें तो इमाम कुर्तुबी की इमाम क्या कहते हैं अल्लामा इब्न अब्दुल बर कुर्तुबी, उनकी शरह तमहीद के नाम से बड़ी मशहूर है। इसी तरीके से इमाम सियूती की कशफुल मुग़त्ता के नाम से है, और इसी तरीके से शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की भी एक शरह है, बहुत नायाब है मौत्ता की शरह उनकी। इसी तरीके से इमाम जो मौलाना अब्दुल हई लखनवी थे फरंगी महली, उनकी भी एक शरह तालीकुल मुमज्जद के नाम से, जो मौत्ता मोहम्मद की शरह है, लेकिन वो मौत्ता मोहम्मद आप मैं बता चुका हूँ असल में मौत्ता मालिक ही है। तो अगर आप सिर्फ इसकी शुरू को अगर आप देखें ना, जो मशहूर शुरुआत हैं वो 50 के करीब तक वो पहुँच जाती हैं, यानी मशहूर से मुराद ये नहीं कि सारी मिलती हैं, यानी उनके नाम आपको मिल जाएंगे और शायद मखतूतात, उनमें से बहुत सारे मखतूतात भी मौजूद हैं। तो खैर
अब मैं थोड़ा सा इमाम साहब के फिका की तरफ में आता हूँ कि आपका फिकी अंदाज क्या था। अगर आप फिकह मालिकी का खुलासा निकालना चाहें ना दो लफ्जों में, तो वह है तआमुल अहले मदीना। तआमुल अहले मदीना यानी उससे पहले कुरान और सुन्नत और इजमा, वो तो सब चीज़ें हैं ही, वो तो दीगर अइमा के यहाँ भी है, लेकिन फिकह मालिकी की जिसे रूह आप कहते हैं ना, कि जहाँ दीगर अइमा तरजीह देने में कुछ और वो कवायद इस्तेमाल करते हैं, इमाम मालिक है एक सीधा सा एक तरीका है कि जी अहले मदीना का तआमुल जिस पे है ना, तो हम उसको लेते हैं। तो इसीलिए आप देखेंगे कि इमाम साहब जो मौत्ता में मुख्तलिफ रवायात बयान करके, बाज़ जगह हदीस बयान करके, बाज़ जगह किसी सहाबी का असर बयान करके, आखिर में इमाम साहब कहते हैं कि जी हमारे यहाँ इस बात के ऊपर इजमा है और हमारे यहाँ ये चीज़ मुत्तफ़िक अलैह है। तो और इसीलिए इमाम साहब के जो शागिर्द हैं उनके यहाँ आपको जब वो किसी मसले में आइमा के इख्तलाफ का जिक्र करते हैं, फिर अपना मसलक बताते हैं, वो कहते हैं कि जी तआमुल अहले मदीना इसमें ये है। तो उसका मतलब ये होता है कि जहाँ इख्तलाफ हो जाए ना, तो उनके नज़दीक अहले मदीना की मुखालफत करना जायज नहीं है। अच्छा, अहले मदीना की मुखालफत जायज़ क्यों नहीं है? तो फिर इसकी मालिकिया के यहाँ बड़ी तफसीली उसकी दलीलें हैं। मसलन ये कि भाई कुरान मजीद जो है ना, वो शरीयत की असल बुनियाद है, ठीक है, और कुरान मजीद नाजिल मदीना में हुआ है, तो अहले मदीना ही ने इसको सबसे ज़्यादा समझा है, और कुरान मजीद ने जिन लोगों को मुखातब किया सबसे पहले, जिनकी तरफ मुतवज्जे हुआ और जिन्होंने इसे कबूल किया, ये सब मदीना के लोग थे, ठीक है। फिर उसमें जिन चीज़ों में तशरी की ज़रूरत थी, तो मदीना में हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, तीन खुलफ़ाए राशिदीन मदीना ही में गुजरे हैं, तो उन्होंने जिस मसलक पे अमल किया तो मदीना के लोगों ने भी उसी मसलक पे अमल किया। तो यूँ सुन्नत नबविया का वारिस मदीना मुनव्वर है। हज़रत अली को इसलिए नहीं लेते कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मदीना से चले गए थे, कूफा में थे, उनकी खिलाफत वहाँ थी, तो कहते हैं हमारे लिए तीन खुलफ़ाए राशिदीन जो है ना, उनका तआमुल वो काफ़ी हमारे लिए। तो इसीलिए इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो है ना, अगर एक जगह पे खबर वाहिद हो, यानी एक सही सनद से एक चीज़ मनकूल है, उसको इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह उस पर अमल कर रहे हैं, इमाम शाफी उस पर अमल कर रहे हैं, ये खबर वाहिद है, सही सनद की है उससे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि खबर वाहिद की बनिस्बत जो तआमुल अहले मदीना है ये ज़्यादा मजबूत है, और वजह यही है कि वो उसको ना तआमुल अहले मदीना को वो सुन्नत मशहूर की हैसियत देते थे। यानी जिस तरह हमारे यहाँ जो खबर मशहूर है वो खबर वाहिद से ज़्यादा ताकतवर है, तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ तआमुल अहले मदीना वो खबर मशहूर की जगह पर है, वो तो लिहाजा खबर वाहिद से ऊपर है, चुनाचे वो ऐसे मौके पर खबर वाहिद को रद्द कर देते हैं। बहरहाल इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का जो ये मनहज था, ये मसलक था, ऐसा नहीं कि उसमें मुतफर्रिद थे, और यह बल्कि उन्होंने बुनियादी उन्होंने रखी थी, बल्कि उससे पहले इमाम मालिक के जो उस्ताद थे शेख रबीयतुर राय, इमाम रबीयतुर राय रहमतुल्लाह अलैह, तो उनका मसलक भी यही था, और उनकी एक दलील थी, वो ये कहते थे कि बजाय इसके कि एक आदमी किसी एक के ये बात पर अमल करे, उससे बेहतर ये कि हज़ार आदमी हज़ार आदमियों की बात पे अमल करें। मैंने उसकी उसकी तौजीह है कि भाई जैसे अब हनफी है, वो अपने उनके शेख ने कोई हदीस सुनाई और उससे कोई फिकही मसला निकाला, ये उस पर अमल कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, हम अहले मदीना हैं, हम 1000 अहले मदीना हैं, और हमसे पहले 1000 अहले मदीना गुजरे हैं, हम 1000 उन 1000 की बात पर अमल कर रहे हैं, तो ये ज़्यादा कवी चीज़ है। तो खैर यहाँ पे अब इस चीज़ का मौका नहीं है कि मैं आप उसके रद में अहनाफ के दलाइल दूँ, मैं तो सिर्फ तारुफ करा रहा हूँ फ़िक़्हे मालिकी का कि इनके यहाँ बुनियादी जो उसूल है वो क्या है, फिर इससे फिर आगे से बहुत सारे फ़रूई उसूल इससे फिर निकलते हैं। अच्छा, इसी तरीके से ये अहले मदीने का इजमा अगर आप देखें तो इसमें फिर बड़ी तफसीर हो जाती है, यानी शवाफ़ी इसमें फिर क्या कहते हैं और इसमें फिर अहनाफ इसमें क्या कहते हैं, वो फिर अभी उसका वक्त नहीं है कि उसकी तफसीलात में हम जाएं। अलबत्ता हम अभी
बुनियादी चीज़ों पर आ रहे हैं फ़िक़्हे मालिकी के यहाँ। बाज़ लोग ये समझते हैं कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो है ना, वो इमाम मालिक के बारे में नहीं कहते बल्कि दीगर अइमा के बारे में भी कहते हैं कि वो सहाबा किराम के दरमियान जो इख्तलाफ होता था, बल्कि वो राय बयान यूँ करते हैं अमूमी शक्ल में भी, सहाबा में जहाँ इख्तलाफ हो जाए तो वहाँ पर सही और गलत का फैसला वो किया ही नहीं जा सकता। ये असल में बुनियादी तौर पर यह राय मुतज़िला की है, अहले सुन्नत में से तो किसी की भी ये राय नहीं है, अहले सुन्नत में से किसी की भी राय ये नहीं है कि सहाबा के दरमियान इख्तलाफ का फैसला नहीं हो सकता। मुतज़िला ये कहते हैं कि भाई हाँ, इख्तलाफ का फैसला या तो अल्लाह करेगा या अल्लाह के रसूल करेंगे। अब जिस चीज़ की वजाहत कुरान में भी नहीं है, यानी नस नहीं है, ना वो सराहतन हदीस में है, सुन्नत में नहीं है, फिर वहाँ पर सहाबा का इख्तलाफ हो जाता है। तो अब ना रसूलुल्लाह फैसला दे रहे हैं ना अल्लाह फैसला दे रहा है, हम आप कौन है जी हम फैसला दें, छोड़ दो इस मसले को, ठीक है। लेकिन आप देखें कि हम अहले सुन्नत का तो इस पे इजमा है कि सहाबा इकराम के दरमियान जो इख्तलाफ होता है उसमें कोई एक राय ऐसी होती है जो राजे होती है। तो हमारे तो जितने भी फुकहा बिलखसूस अइमा रबा, इनकी तो जिंदगी ऐसी काम में गुजर गई हैं, बल्कि फ़िक़्ह कहते ही इसको हैं, इज्तिहाद कहते ही इसको हैं कि वो इख्तलाफ पहले से था। ऐसा नहीं कि इख्तलाफ इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद, इमाम अबू हनीफा ने घड़ लिया आपस में, इनके आपस में कोई दुश्मनी थी कि ये एक दूसरे से ना वो इख्तलाफ करते रहे। इन हजरात का काम तो इख्तलाफ को ख़त्म करना था कि जो जिन मसाइल में सहाबा में इख्तलाफ है, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अपने तौर पर देखते रहे कि अब इसमें राजे क्या है, मर्जू क्या है, और बाकी है मैंने अपने अपने तरीके से देखा है। बहुत से मसाइल ऐसे थे सहाबा में इख्तलाफ था, ये चारों अइमा हुआ एक ही राय पर आ गए, ऐसे यानी मसाइल कम नहीं है। बाज़ उलमा ने बाकायदा इस पर किताबें लिखी हैं, ठीक है, मसला इजमाउल उम्मा के नाम से, या इससे मिलते जुलते अनामीन से आपको ऐसी किताबें मिलेंगी, पुराने अइमा की मिल जाएंगी, जदीद भी मिल जाएंगी, कि किन किन मसाइल में इजमा है। और बाज़ मसाइल में ऐसा हुआ कि दो फुकहा एक तरफ हो गए, दो एक तरफ हो गए। अब कई मसाइल में इमाम मालिक हमारे साथ हैं, कई में इमाम अहमद हमारे साथ हैं, कई में इमाम शाफी भी हमारे साथ हैं, कहीं तीन अइमा एक तरफ होते हैं, एक इमाम एक तरफ होता है। कहने का मकसद ये है कि वो ये जो इस तरीके से आपको नजर आती है ना तकसीम कि राजे मर्जू का इख्तलाफ, वो असल में सहाबा इकराम के दरमियान इख्तलाफ में एक राय देने से ही सूरत हाल पैदा हुई है। तो इन अइमा की राय यह है कि ये कोशिश लाजिम है। तो इसमें मैं असल आपको बता दिया रहा था कि इस सिलसिले में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के जो अकवाल है ना वो तो बहुत ही वाज़ हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जब सहाबा किराम का आप इख्तलाफ देखेंगे तो मिनहुम मुसीबुन व मुख्तियुन, उनमें से बाज़ का इज्तिहाद वो मुसीब है और बाज़ का मुख्ती है, बाज़ ने सही फतवा दिया है, बाज़ से गलती हुई है। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि हम पे लाजिम है कि हम इस बारे में तहर्री करें और इस बारे में सोच विचार करें और उस जगह पे पहुंचे कि जो अल्लाह के यहाँ सही है, इसी को इज्तिहाद कहते हैं। अच्छा, अब इस इज्तिहाद में जैसे सबसे पहली चीज़ यानी कुरान से दलील ली जाती है, फिर सुन्नत से ली जाती है, इजमा से ली जाती है, कयास से ली जाती है कि नहीं, तो बाज़ औक़ात लोग जो ना अहनाफ को रगड़ते हैं इस बात पर, अहनाफ ने जो कयास की है, अहनाफ जो असहाब राय हैं, अहनाफ जो है ना वो राय को मुकदम रखते हैं, उनको वो उनको इनको ये नहीं पता कि दीगर अइमा भी कयास करते थे। चुनाचे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ तो कयास वो बड़ा मशहूर उसूल है उनके यहाँ, कितने मसाइल में उनके यहाँ कयास चलता है, फिर कयास की कितनी बारीक बारीक अकसाम है। करीब करीब जैसे अहनाफ के यहाँ कयास में आगे बारीक चीज़ें निकलती हैं, जैसे इस्तेसहाब हाल है, इस्तेहसान है वगैरह, ये आपको फ़िक़्ह मालिकी के अंदर भी आपको सारी चीज़ें नजर आती हैं। तो इसीलिए इमाम मज़नी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि फुकहान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर दौर हाजिर तक, अब ये ज़माने तीसरी सदी हिजरी के बुजुर्ग हैं ये कह रहे हैं, दौर हाजिर तक दीन के मामलात में और अहकाम में कयास को इस्तेमाल किया है और इस बात पर उन्होंने इजमा किया है, लिहाजा कयास से इनकार करना किसी के लिए जायज़ नहीं। अच्छा, मज़े की बात यह है कि ये जो गैर मुकल्लिदीन सिर्फ नाम निहाद हुआ अहले हदीस बने हुए हैं, वो अहनाफ की मुखालफत में कयास का ऐसा प्रचार करते हैं कि कयास कुफ्र है, लेकिन खुद ये कयास कर रहे होते हैं, खुद कयास कर रहे होते हैं। और कितने मसाइल में जो ज़ाहिर इनको तो इज्तिहाद का पता ही नहीं है, तो हमारे उस्ताद हैं उन्होंने वाक़ा सुनाया था कि उन्होंने कहा कि वो एक गैर मुखल्लिद आलिम के यहाँ गए
तो दोस्ती थी उनसे, तो देखा कि वो हिदायत सामने रखी हुई है, इस्तिफ्ता का जवाब दे रहे हैं। तो इनको देख के जल्दी से हिदायत को ना छुपाने की कोशिश की, लेकिन वो तो देख चुके थे तो हिदायत से दे रहे हैं। असल में उन्होंने ये किया था कि हिदायत सामने रखी थी, अब हिदायत के हाशिए में वो नसबुर राया और दराया तखरीजुल हिदायत मौजूद है ना, तो मसला तो हिदायत के मतन से देखे लेकिन हिदायत का हवाला नहीं देते। दलील के तौर पे वो जो अदराया जो है उसके अंदर हदीस लिखी हुई है ना, वहां से हदीस लिख के जनाब वो हवाला देखे अपने लोगों पे जाहिर करना चाहे थे, हम तो मुश्तहिद हैं, देखे खुद ही निकाल रहे हैं, सीधा सीधा कुरान और सुन्नत से लेते हैं। खैर उस्ताद जी ने देख लिया, उस्ताद जी ने पकड़ा, भाई तो हमको तो तू जना बुरा भला कहता रहता है कि आइमा की पैरवी नहीं पैरवी करते हो, तखलील करते हो, खुद तो तू तो खुद साहिब दाय की तखलील कर रहा है। खैर बड़े शर्मिंदा हुए, कहने लगे जी क्या करें, इसके बगैर चारा कार नहीं है। तो हमारे उस्ताद हज़रत मौलाना अमीर सफदर साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो एक दफ़ा उनका मुनाजरा हो गया, ठीक है, इसी कयास के मसले पर मुनाजरा हो गया ना, कि ये जो गैर मुखल्लिद आलिम थे वो कहते थे भाई कयास कुछ नहीं है, तुम लोग कयास करते हो वगैरह। तो उस्ताद जी ने सवाल किया कि ये बताओ कि भैंस हलाल है हराम है? अब जितना मजमा बैठा था वो देहात के लोग थे, और भैंस तो आजकल हर जगह शहरों के अंदर भी अब भैंसें ज़िबा करके खाई जा रही हैं, देहातों में तो खैर होता ही है, तो वो तो खाते थे। तो अब वो खामोश हो गया, अब वो कहते हैं कि भाई हलाल नहीं है, तो मजमा उसको मारेगा। उनमें दोनों किस्म के लोग थे, यानी हनफी भी थे गैर मुखल्लिद भी थे, लेकिन वो कहाँ सुन सकते हैं, अब तक हराम खाते रह गया, अगर वो कहता है कि हलाल है तो फिर हलाल की दलील। तो खैर वो खैर उसको इतना तो कहना पड़े जी हलाल है। तो उस्ताद जी ने कहा इसकी तुम दलील लेके आओ, और कयास तो तुम कर नहीं सकते हो, ठीक है, तो इसकी दलील लेके आओ तुम, कुरान से लेके आओ या हदीस से लेके आओ। अब वो कहाँ से लेके आए, जामूस का लफ्ज़ तो कुरान मजीद में है ही नहीं है, जामूस का जिक्र तो कहीं हदीस के अंदर नहीं है, कैसे जिक्र होगा, भैंस वहां होती नहीं थी, अरब में गाय होती थी, ऊंट होता था, भेड़ बकरियां होती थी, भैंस तो होती नहीं थी, भैंस तो इधर हिंदुस्तान की या अफ्रीका उन इलाकों की पैदावार है, तो ये लफ्ज ही मौजूद नहीं है ज़खीरे हदीस में जामूस का। तो उसने भी थोड़ा जहन दौड़ाया, वो समझ में उसको आ गया फौरन के भाई ये तो है ही नहीं है। तो अब जनाब वो मतलब मजबूर हो गए कहने पे, तो कहने लगा कि जी ये जैसे गाय हलाल है ना, गाय हलाल है ऐसे भैंस हलाल। तो उस्ताद जी कभी गाय अलग चीज है भैंस अलग चीज है, नहीं गाय हलाल है तो भैंस हलाल है। उस्ताद जी किस तरीके से तुम कह रहे हो, कहना ये भैंस ही जैसी होती है, गाय और जो भैंस है वो गाय जैसी होती है, उसी जैसी शक्ल होती है, उसी जैसी टांगे होती हैं, उसी जैसा मुंह है, बस कलर का फर्क हो गया, तो कलर के फर्क आने से तो जरा चीज हराम नहीं हो जाती। तो उस्ताद जी ने कहा कयास नहीं तो और क्या है, तो कयास ही कर रहा है तू, तो सारे मजमे उन्हें भी समझ लिया कि कयास ही हो रहा है और क्या है। वो तो मुतालबा उस्ताद जी का ये था कि हदीस से आप निकालें कि भैंस हलाल है। तो खैर कहने का मकसद ये था कि ये जितने हमारे आइमा अरबा हैं इन सब के यहाँ कयास का उसूल चलता था, और ऐसा नहीं है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ है, और ये इस बात पे भी इत्तेफाक है आइमा अरबा का, जो उमूर मनसूसा है उनमें कयास नहीं होगा, ठीक है, जिन चीज़ों में नस आ चुकी है, सही हदीस में आ चुकी है या कुरान मजीद में नस है, अब वो हलाल है तो वो हलाल है, वो उसने मना कर दिया तो वो मना है। फुरुआत में कयास होता है, तो इमाम मालिक की फिका में भी जो जितने भी कयासात आपको नजर आएंगे कयासी मसाइल, तो वो आपको फुरुआत के अंदर फरी मसाइल के अंदर आपको नजर आएंगे। और फिर इसमें फिका मालिकी में आगे फिर बड़ी फिर तफसील आ जाती है, मेरे ख्याल में उसको बताएंगे तो फिर वो फिका का घंटे शुरू हो जाएगा और टाइम भी हमारा पूरा हो चुका है। मेरा ख्याल है कुछ गैर मुरत्तब सी गुफ्तगु हुई है, लेकिन कुछ इजमाली सतारो बहरहाल इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का और उनकी इल्मी शान का और उनके फैज़ का कुछ ना कुछ हो ही गया है। अल्लाह ताला जो इसमें सही है अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए, जो इसमें गलती कुछ हो गई मुझसे अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमाए। कोई सवाल है तो मुख्तसर कर लें दो तीन मिनट के अंदर। कोई चीज रह तो नहीं कि जो आज के अनावीन में से थी, इतना मुझे बताएं, मैं कोशिश तो की है सब चीजें हो जाएं थोड़ी थोड़ी। ठीक है जी, फिर मैं इजाजत चाहूंगा।
ठीक है, बाद में कोई सवाल आया करे तो आप ग्रुप में मुझे भेज दिया करें, मैं इंशाल्लाह उसका जवाब दे दूंगा जो हो सका इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।